How many of you have studied NCERTs before? Some of you. Well, technically speaking, all of us must have, because all of us have passed 10th class, to say the least, but we never really paid the kind of attention that we should have. The problem is that most of us, even while preparing for the examinations, tend to take NCERTs for granted. Ki haan, ye toh kar hi lenge. Theek hai? Okay, we tend to take most of these books for granted. Lekin in first place, why should I even read NCERTs? Why NCERTs? Number one is that if you look at all the examination, most of the examinations in India, which are based on general studies, you will find that NCERTs are ultra important. Unless you have gone through the NCERTs, your basic clarity, the kind of clarity that is needed to understand the concepts, वो थोड़ी डायल्यूटेड रहती है. ठीक है, तो पहली चीज़ क्या है कि इट्स नॉट नेसेसरली दी आईएएस ओनली, यू प्रिपेयर फॉर एनी एग्जाम. क्या हो गया दादा? ओके, रिवाइंड बटन दबाऊं, दोबारा से शुरू करूं. ओके, सो नो मैटर विच एग्जाम यू आर प्रिपेयरिंग फॉर, बीट यूपीएससी, सीडीएस, दिस दैट, all the way, you need to know good amount of GS, basic GS, and you don't understand that basic GS unless you have gone through the basic NCERTs. So pehla to yahi hai ki mere ko India mein koi exam dena hai, to it helps. 25 din lagte hain maximum on a higher note to complete all the NCERTs without any exception in a kind of detail that is required to be done. Theek hai, acche se sufficient details mein, number one. Second thing is that is not enough. For today's competitive exams, just reading NCERTs is not enough. What you need to do is you need to go beyond those NCERTs. For example, let's take history. History mein agar aap UPSC ki preparation kar rahe ho, normally hum expect karte hain that you have read, let's say, Bipin Chandra, Shekhar Bandopadhyay, so Mr. any book for that. How can I understand, let's say, geography, for example, Go Chen Liang or other books, koi bhi laga lo. How can I appreciate and understand those books? सर दूसरे रूम में बिठाओ प्लीज़. अगर यहाँ पे जगह नहीं है, वहाँ पे जगह नहीं है, तो बाकी सब यूट्यूब पे देखेंगे कल. ऑल राइट, लेट्स सेटल डाउन प्लीज. ओके, सो द पॉइंट इज नंबर वन दैट आई एम सेइंग दैट इन ऑर्डर टू अपीयर फॉर एनी कंपेटिटिव एग्जाम, इट हेल्प्स अ लॉट इफ यू हैव कवर्ड प्रीटी मच ऑल द एनसीईआरटीज. आपको एक बेसिक फ्रेमवर्क मिल जाता है दैट व्हाट एग्जैक्टली एम आई सपोज टू कवर, एटलीस्ट एज फार एज दिस स्टैटिक पार्ट इज कंसर्न. जो स्टैटिक आएगा उसमें मुझे क्या पढ़ना है, एंड देन देर आर ऑफकोर्स करंट अफेयर्स. ओके, नंबर वन. सेकेंड थिंग इज दैट इफ आई वॉन्ट टू रीड गुड बुक्स, आई वॉन्ट टू रीड रेफरेंस बुक्स. फॉर एग्जाम्पल, लेट्स से एज फार एज इंटरनेशनल रिलेशंस आर कंसर्न, देर इज अ बुक कॉल्ड पैक्स इंडिका बाय शशि थरूर, देर इज अ बुक चॉइसेज, देर इज अनदर बुक, दिस बुक. फॉर एग्जाम्पल इन हिस्ट्री, देर इज अ बुक कॉल्ड इंडिया स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस बाय बिपिन चंद्रा. इस तरह की बहुत सारी बुक्स हैं. इवन देर इज अ बुक बाय पी साईनाथ कॉल्ड एवरीबडी लव्स अ गुड ड्रॉट. तो इस तरह की जो बुक्स हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, अच्छी हैं, दे हेल्प यू ग्रो एज अ पर्सन एज वेल, यू नो, इंटेलेक्चुअल स्टिमुलेशन प्रोवाइड करती हैं. बट हाउ कैन आई अप्रिशिएट दोज बुक्स इफ आई डोंट इवन अंडरस्टैंड द बेसिक टर्मिनोलॉजी, इफ आई डोंट इवन अंडरस्टैंड द कॉन्टेक्स्ट ऑफ दोज बुक्स. सो इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड ऑल ऑफ दैट, वी नीड टू हैव good understanding of NCERTs, basic concepts. Third thing, most of you, I can make out, are 20 plus, 21 plus, somewhere around early 20s. Okay, so hota kya hai, all of us, we love certain subjects and we fear certain subjects. For example, let's say main bolun, mujhe geography bahut kharab lagti hai, economics I like. Why I don't like geography? Why is it that I don't understand geography? Because when I was little, जब मैं छोटा बच्चा था, तो क्या हुआ, आइदर आई डिड नॉट पे अटेंशन जब ज्योग्राफी चल रहा था, और मेरे को अच्छा टीचर नहीं मिला. तीसरा, किसी ने मेरे को पर्सनलाइज अटेंशन नहीं दिया, एंड आई डेवलप दिस फोबिया. सम पीपल डेवलप दिस फॉर मैथमेटिक्स, सम फॉर इकोनॉमिक्स, सम फॉर सोशोलॉजी, एंड देन सो ऑन. सो इस बैच में हमारी बेसिक फिलोसफी क्या है,
that why don't we start from the level जहाँ से introduce किया जाता है subject. Let's take geography for example. मुझे geography नहीं आई समझ कभी, मान लो hypothetically speaking, मुझे नहीं पता cyclones क्या होते हैं, क्यों बनते हैं, कैसे बनते हैं, और मुझे कुछ लेना देना भी नहीं है because I hate geography. But now that I want to prepare for the exams, I am supposed to know all of this. But the second I open a book, a standard book or notes, मुझे लगता है क्या ही हो जा रहा है, I don't understand. फिर मैं I shut that book, I go back to my subject that I like. तो हम इसमें क्या करेंगे इस बैच में, अगर imagine I take you, I teleport you to the sixth standard, और आपको आज वहाँ से geography पढ़ानी शुरू करूँ जहाँ से एक 8 साल 12 साल के बच्चे को introduce करते हैं, फिर तो आप समझ पाओगे. छवीं क्लास की एनसीईआरटी तो आप समझ पाओगे. देन आई टेक यू टू सेवन्थ लेवल, देन टू एट्थ, देन टू नाइन्थ, एंड देन सो ऑन. सो द आइडिया इज, इस क्लास में वी आर नॉट गोइंग टू कवर एनसीईआरटीज क्लास वाइज, कि आपको सिक्स की एनसीईआरटी खुलवा दी, करो जी चैप्टर 1, 2, 3, 4 एंड देन सो ऑन. दैट इज नॉट गोइंग टू बी द अप्रोच. वी आर गोइंग फॉर वर्टिकल इंटीग्रेशन. अ लिटिल एग्जाम्पल, लेट्स टेक एटमोसफेयर. ज्योग्राफी की बात कर रहे हैं. एक छवीं को बच्चे को सिर्फ ये बताते हैं व्हाट द एटमॉस्फेयर इज, बेटा ये एटमॉस्फेयर है. सातवीं में मान लो उसको बता दिया हमने कि ये होती है आपकी ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेसोस्फेयर, आयनोस्फेयर. फिर नौवीं में आके उसको बताते हैं दिस इज द हीट बजट. टेंथ में आके फिर उसको बताते हैं कि मानसून आता कैसे है, डिफरेंट टाइप ऑफ क्लाइमेट्स होते कैसे हैं. लेकिन द प्रॉब्लम इज देन व्हेन स्टूडेंट्स स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर द सर्विसेज, द फर्स्ट टाइम दे ओपन एनी बुक इज हायर लेवल वाली बुक, बिकॉज आई एम प्रिपेयरिंग फॉर UPSC. ठीक है, तो कम से कम मैं स्टॉलर एंड स्टॉलर से तैयारी शुरू करूंगा या गोचेन योंग से करूंगा. बट यू नेवर रियली लाइक्ड ज्योग्राफी इन फर्स्ट प्लेस, सो यू अगेन दैट ओल्ड जो आपके घोस्ट है ना, दे कम बैक एंड देन यू आर लाइक कि मुझे तो नहीं हो रहा. इसमें हम क्या कर रहे हैं कि लेट्स टेक एटमोसफेयर है. इमेजिन इफ आई इंट्रोड्यूस द कॉन्सेप्ट कॉल्ड एटमोसफेयर इन योर लाइफ फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम टूडे ओनली. आज आपको बताया ये होता है जी एटमॉस्फेयर. फिर उसके बाद सेकंड थिंग, देन थर्ड थिंग, देन फोर्थ थिंग. डोंट यू थिंक दैट इफ यू आर सिटिंग हियर विद द एटीट्यूड ऑफ लर्निंग, और आप पुराने अपने प्रेजुडिस और बायस निकाल दो कि ये सब्जेक्ट मुझे पसंद है ये नहीं पसंद, सो आप आज उस सब्जेक्ट को भी अप्रिशिएट कर पाओगे विच प्रॉबेबली यू कुड नॉट डू अर्लियर. यू अंडरस्टैंड, ऐसा हो सकता है ना कि हाँ यार ये चीज, जैसे लेट्स टेक इकोनॉमिक्स, मुझे नहीं समझ आया क्या होती है भाई इकोनॉमिक्स. आई ओपन न्यूज़पेपर, द ओनली थिंग आई वांट टू रीड इज एनीथिंग बट न्यूज़पेपर, इकोनॉमिक्स वाला पेपर. व्हाई? बिकॉज प्लस वन में जब मुझे किसी ने पढ़ाया GDP क्या होती है, GNP क्या होता है, NNP क्या होता है, एंड देन सो ऑन, आई डिडंट लाइक इट और द पर्सन कुड नॉट टीच मी प्रॉपरली. सो यहाँ पे क्या होगा, वी आर गोइंग टू कवर ऑल द टॉपिक वर्टिकली. ओके, सो फर्स्ट थिंग इज, अगर आप कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, वी एक्सपेक्ट यू टू डू व्हाट, NCERT, GS, तो वो तो हम आपको यहाँ पे करा रहे हैं. सेकेंड थिंग इज, दिस बैच इज नॉट NCERT कवरेज बैच ओनली, दिस बैच इज NCERTs एंड बियॉन्ड. तो यहाँ से तो हम स्टार्ट कर रहे हैं सिर्फ, आपको अच्छे से NCERTs करा देंगे. इवन इफ यू हैव लेट्स से प्रिपेयर्ड फॉर एनी एग्जाम इन इंडिया फॉर लेट्स से 6 महीने 8 महीने, एक टिपिकल टेंडेंसी होती है कि एग्जाम से थोड़ी देर पहले मैं अपनी NCERTs रिवाइज कर लूँ, टिपिकल टेंडेंसी. सो फॉर दैट वी विल कवर ऑल दी NCERTs. ठीक है, तो ताकि आपको रिवीजन रहे इवन इफ यू हैव बीन प्रिपेयरिंग. नेक्स्ट थिंग व्हाट हैपेंस हियर इज कि NCERTs को अगर आप देखोगे तो NCERTs लिखी कैसे हुई है. अब आप खुद अगर, व्हाई डोंट यू जस्ट रीड NCERT ऑन योर ओन. वी वर थिंकिंग दैट व्हाई इज इट नॉट पॉसिबल कि हम बच्चों को बोले यू रीड NCERT ऑन योर ओन, देन यू कम टू अस एंड देन वी विल टीच यू दिस स्टफ व्हिच इज नॉट गिवन इन NCERT. उसमें भी एक प्रॉब्लम है, NCERTs ना एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से तो नहीं लिखी गई, जनरल एजुकेशन के लिए लिखी हुई हैं. तो उसमें क्या है, ऑल द इन्फॉर्मेशन स्कैटर्ड हेयर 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 हेयर, यहाँ वहाँ. ठीक है, छवीं की क्लास में कहीं पे कुछ लिखा हुआ है, आठवीं में कहीं और कुछ लिखा हुआ है, नौवीं में कहीं और कुछ लिखा हुआ है, एंड देन सो ऑन. बिकॉज ऑफ दिस क्राइसिस, यस लव थर्ड मेक नहीं, इस क्लास में कोई और नहीं आ रहा है, बंद करो दरवाजा, हम सबको हटाओ यहाँ से. ओके, नाउ आवाज आ रही है इसमें? इसमें तो आवाज भी नहीं आ रही है ना, पहले वाले में आ रही थी.
चलो इन एनी केस बिकॉज ऑफ दीज थिंग्स वट हैपन्स इज दैट एनसीईआरटी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, वेरी ब्यूटिफुल ब्यूटिफुली रिटन पैराग्राफ्स, वेरी ब्यूटिफुली रिटन फैक्ट्स, बट दे आर नॉट रिटन इन अ कंसिस्टेंट कोहरेंट मैनर कि ये मैंने आज किताब खोली और ये मैंने सिस्टमेटिकली एनसीईआरटी कर ली. दैट सिचुएशन इज नॉट देयर. सो उसके लिए यहाँ पे क्या होगा इस बैच में, दिस इज द आइडिया. आइडिया क्या है आपके बैच का वो आपको बता रहे हैं. वो क्या है कि आप आओगे, लेट्स से राज सर आएंगे अभी 10 मिनट में, वी आर स्टार्टिंग विद मॉडर्न हिस्ट्री. सो व्हाट विल हैपन इज कि आपने चाहे कभी हिस्ट्री पढ़ी नहीं, आपको पता ही नहीं क्या है, आप हिस्ट्री ओपन करते हो, ऑल ऑफ ए सडन देर इज सम फैक्ट गिवन, कहीं से एकदम से कुछ भी फैक्ट आ जाता है एंड देन यू कांट अप्रिशिएट इट. सो राज सर विल कम बड़ी डिटेल में, वो आराम से आपको बताएंगे कि हिस्ट्री हुई कैसे, जो एनसीईआरटी में नहीं दी हुई वैसे. वो आपको क्रक्स बताएंगे कि पहले ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, इससे ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ एंड देन सो ऑन. वंस यू हैव द बेसिक स्केलेटन रेडी विच इज़ नॉट गिवन इन द एनसीईआरटी, देन इन दैट स्केलेटन एनसीईआरटी कैन हेल्प टू थ्रो इन ब्लड एंड फ्लैश. वो उसकी फिर बॉडी पूरी तैयार कर देगा. तो जो आपके पास यहाँ पे स्ट्रक्चर बनेगा, इट विल हैव ऑल द एनसीईआरटीज कवर्ड इन अ वेरी स्ट्रक्चर्ड मैनर. ये आपको यहाँ पे भी हेल्प करेगा यूपीएससी की प्रिपरेशन में एज इट इज, और फाउंडेशन के लिए तो है ही हेल्प. ठीक है, क्लियर? तो आपको समझ आया कि ये है क्या, मॉड्यूल है क्या. इस मॉड्यूल में हम सारी एनसीईआरटीज कवर कर रहे हैं, पर ऐसा नहीं कि चैप्टर वन ये, चैप्टर वन टू, बट इन अ वेरी स्ट्रक्चर्ड मैनर वी हैव रीऑर्गेनाइज ऑल द चैप्टर्स. ऑल द इन्फॉर्मेशन विल बी कवर्ड दो, ऑल द इन्फॉर्मेशन विल बी कवर्ड बट इन अ डिफरेंटली अरेंज्ड मैनर. ओके, सो आई विश यू ऑल द बेस्ट ऑल ऑफ यू. माई नेम इज चेतन शर्मा. इफ़ यू हैव एनी प्रॉब्लम्स विद रिस्पेक्ट टू द कोऑर्डिनेशन ऑफ दिस बैच, अगर आपको कुछ लगे टाइमिंग से रिलेटेड, एक्सप्लेनेशन से रिलेटेड या कोई भी, और यू सी मी हेयर. ओके, चलो ऑल द बेस्ट. राज सर इज कम. आई होप यू हैव गॉट द क्लियर मैसेज लाइक वट दिस बैच इज मेंट फॉर. ऑल राइट, और एंड आई होप नॉट मैनी ऑफ अस आर बेसिकली हेयर कि हम 2019 में एग्जाम देना चाहते हैं. ऐसे कोई लोग, दिस इज एक्सीलेंट. 2019 में एग्जाम देना और अभी हम एनसीईआरटीज कर रहे हैं तो थोड़े से हम डिलेड हैं, तो स्ट्रेटजीज को रीडिज़ाइन ज़रूर करना, बिकॉज अपने कंफर्ट जोन में बैठ के तो इस एग्ज़ाम की तैयारी कोई भी नहीं कर सकता है. अच्छा, आज के टॉपिक का जो एम है, इट इज़ नॉट दैट कि मैं आपको सारी एनसीईआरटीज कंप्लीट करवा रहा हूँ. आज मैं सारी एनसीईआरटीज के साथ आपको फेमिलियर कर रहा हूँ. कल से जब हम टॉपिक बाय टॉपिक चलेंगे, एंड आई होप चेतन सर कन्वेट द आइडिया. ऐसा नहीं होगा कि मैं आज आपको सिक्स की करा रहा हूँ, कल सेवन्थ की या एट्थ की, फिर प्लस वन प्लस टू की करवा रहा हूँ. चलेगा क्या कि एक थीम है जो सिक्स में भी है, ट्वेल्थ में भी है, और वो फाइन आर्ट्स की प्लस वन में भी है. सो वो थीम्स पे हम चलेंगे और मैं आपको बताता जाऊँगा साथ साथ कल से कि आपने प्लस टू की बुक का ये चैप्टर पढ़ना है, फाइन आर्ट्स की बुक का ये चैप्टर पढ़ना है. घर जाके आप चैप्टर्स पढ़ोगे, थिंग्स विल बी क्रिस्टल क्लियर, बट मेक श्योर दैट यू आर रीडिंग द बुक्स अलॉन्ग. अदरवाइज तो आई होप यू अंडरस्टैंड, कुछ भी काम नहीं करेगा इफ़ यू आर नॉट वर्किंग हार्ड. चलो आज हम पहले स्टार्ट कर रहे हैं मॉडर्न इंडिया से. रीज़न आई होप यू अंडरस्टैंड कि प्रीओ या मेन्स मॉडर्न पे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं. तो एक ब्रॉड स्ट्रक्चर बना रहे हैं आज मॉडर्न इंडिया के टॉपिक्स का, और साथ साथ थोड़ा सा तुम लोग इंटरेक्ट ज़रूर करना. एज मच एज इट कैन बी इंटरेक्टिव, द मोर इट विल बी फ्रूटफुल फॉर ऑल ऑफ अस. तो सबसे पहले तो मुझे ये बताओ, मॉडर्न इंडिया का टाइम फ्रेम क्या है तुम्हारे अकॉर्डिंग? व्हाट डू यू थिंक, व्हेन डिड दैट मॉडर्न इंडिया स्टार्ट? एक सेकंड, ऐसे सारे बोलोगे फिर तो बड़ी प्रॉब्लम होगी. 14 वाला कौन है? 1498 वास्को डी गामा, मॉडर्न इंडिया. ओके, और 1600 वाला कौन था? आप थे. गुड. इस साल में क्या हुआ? ईस्ट इंडिया कंपनी आ गई और यहाँ पे वास्को डी गामा आ गया. और इसके अलावा, इसके अलावा, सो वहाँ से मॉडर्न इंडिया स्टार्ट हो गया. इंडिया में तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया ही नहीं, तो अगर ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया तो हाउ कैन इट मेक मॉडर्न इंडिया? और कोई? 1857. तुम तो मुझे लगता है बिपिन चंद्र सर के फैन हो, है ना, उनकी बुक से ही स्टार्ट कर रहे हो. और कोई इसके अलावा? और कोई साल तो नहीं? अब
1757 तो नहीं प्लस ही हुई थी, ब्रिटिश पहली बार पॉलिटिकली पावर में आए थे, वो तो नहीं होना चाहिए मॉडर्न इंडिया। शेखर बंदोपाध्याय सर की किताब है प्लासी टू पार्टीशन मॉडर्न इंडिया पे, ही बिलीव्स दैट मॉडर्न इंडिया स्टार्टेड विद बैटल ऑफ प्लासी। तो वो मेरी तरफ से डेट लिख लेते हैं। नाउ वी हैव फोर डेट्स, 1498, 1600, 1857 एंड 1757। तो कंसेंसस किस पे बनाए क्लास का? 1498 पे कंसेंसस बनाए। मुगल अभी इंडिया में आए नहीं है, बाबर 1526 में आएगा, पानीपत की पहली लड़ाई लड़ेगा और मुगल रूल स्टार्ट होगा, यानी कि मिडिवियल भी अभी पूरी तरह खत्म नहीं हुआ और हमारा मॉडर्न भी स्टार्ट हो गया। अब किसी और डेट पे चले, 1757 पे चले, औरंगजेब की डेथ हो गई, पर अगले 150 साल तक अभी मुगल्स राज करेंगे। 1857 तक बहादुर शाह जफर रूल कर रहा है। कोई और? आपने कौन सी बुक पढ़ी है बेटा? दीवानी 1765 में दी है, ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद के बाद, जब बक्सर की लड़ाई ख़त्म हुई है। मुगल एम्परर कौन थे उस टाइम पे? शाह आलम टू। तो वो 1765 है, 1600 तो नहीं है ना। 1600 में अकबर दी ग्रेट बैठे हैं, बहुत बड़ा ब्लंडर हो गया ना ये तो। और कोई आओ। अच्छा, मैं बिफोर वी स्टार्ट टॉकिंग अबाउट हिस्ट्री एंड लेट मी टेल यू, व्हेन आई वाज इन माय प्लस वन I opted for history as my major subject, right? And अभी मैं जो साल बोलूँगा तो तुम में से मुझे नहीं लगता कोई पैदा हुआ होगा उस टाइम पे। I did my plus two in 1994. तो 1993 में मैं प्लस वन में था, कोई पैदा हुआ था? अच्छा, तीन चार लोग पैदा हुए थे तब जब मैं प्लस टू में हिस्ट्री पढ़ रहा था। फिर मैंने ग्रेजुएशन में हिस्ट्री की विद ऑनर्स, फिर मैंने मास्टर्स इन हिस्ट्री की, फिर मैंने UPSC की प्रेपरेशन की, और पिछले 16 साल से मैं सिर्फ हिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ। तो मुझे आज तक नहीं पता मॉडर्न इंडिया कब स्टार्ट हुआ। अब तुम मुझे बताओगे आज कि ये मॉडर्न इंडिया कब स्टार्ट हुआ? मुझे आज तक नहीं पता चला, और मैंने सारी जहान की किताबें पढ़ दी होंगी जितनी मॉडर्न इंडिया में आई हैं। अच्छा, मैं तुम्हें ना एक बड़ी सिंपल सी बात बोलता हूँ, उसके बाद वी विल बेटर अंडरस्टैंड दिस। हम में से बहुत लोगों के घर में ना 3-door रेफ्रिजरेटर या 2-door रेफ्रिजरेटर्स पड़े होंगे, और बहुत सारे लोगों के अब जो फ्रीजर्स हैं वो नीचे आ गए होंगे, है ना। हमारे पड़ोस के घर में आज कोई लोग मटका भी रखते होंगे टेस्ट में, शौक से, कि उनके घर में मटका है। तो क्या ये दो लोग में से एक मॉडर्न एज और एक स्टोन एज में जी रहा है? दोनों कंटेम्परेरी चल रहे हैं। वाटर टाइट कंपार्टमेंटलाइजेशन कैसे पॉसिबल होगी? हाउ इज़ इट पॉसिबल कि हम वाटर टाइट कंपार्टमेंटलाइजेशन कर दें? चंडीगढ़ से 30-40 किलोमीटर इस तरफ या इस तरफ चले जाते हैं, जो गाँव दिखेंगे क्या वो चंडीगढ़ की तरह प्लान्ड है? तो क्या चंडीगढ़ मॉडर्न एज में और कंटेम्परेरीज अभी नियोलिथिक या चालकोलिथिक में बैठे हैं? सो मॉडर्न एज का कोई एक डेट फिक्स करना पॉसिबल ही कैसे है कि इस दिन मॉडर्न इंडिया स्टार्ट हुआ होगा? ये तो हमारी कन्वीनियंस के लिए हमने टर्म्स बनाई हैं, और ये टर्म्स बनी कैसे हैं ना, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ये अंडरस्टैंड करना। आज मैं जब यूरोप की हिस्ट्री पढ़ने के लिए बुक्स उठाता हूँ, आइदर इवेंट्स और पर्सन्स, हिस्ट्री इन पे रिवॉल्व करती है। जैसे कि हिस्ट्री ऑफ यूरोप अप टू फ्रेंच रेवोल्यूशन, हिस्ट्री ऑफ यूरोप आफ्टर फ्रेंच रेवोल्यूशन, हिस्ट्री ऑफ यूरोप अप टू वर्ल्ड वार वन और वर्ल्ड वार टू, हिस्ट्री ऑफ यूरोप आफ्टर वर्ल्ड वार वन वर्ल्ड वार टू, या हिस्ट्री ऑफ यूरोप अप टू नेपोलियन, हिस्ट्री ऑफ यूरोप आफ्टर नेपोलियन। कभी आज तक ऐसी बुक नहीं आई जिसमें लिखा हो हिस्ट्री ऑफ एंशियंट यूरोप, एंशियंट के बाद मिडिवियल यूरोप या मॉडर्न यूरोप। तो फिर इंडिया में ऐसा क्यों है? एक आदमी है जेम्स मिल, ये ईस्ट इंडिया कंपनी में वर्क कर रहा था, वेरी पॉपुलर पॉलिटिकल फिगर, और इसका बेटा जॉन स्टुअर्ट मिल, दोनों बहुत पॉपुलर हैं। अगर तुम पॉल साइंस पढ़ो या इकोनॉमिक्स में भी जेएस मिल का नाम आएगा, हिस्ट्री में भी आएगा। इन लोगों ने, जेम्स मिल ने, लंदन में बैठे हुए इंडियन हिस्ट्री पे 3 किताबें लिखी, हिंदू इंडिया, मुस्लिम इंडिया, ब्रिटिश इंडिया, एंशियंट इंडिया, मिडिवियल इंडिया, मॉडर्न इंडिया। इसने हमारी हिस्ट्री को रिलीजियस बेसिस पे डिवाइड कर दिया, और डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को कंफर्टेबली इंट्रोड्यूस कर दिया। अगर कोई एंशियंट इंडिया था और अगर भारतीय लोगों को किसी तरह से गर्व है अपने भारत के अतीत पर, तो भाई वो तुम्हारा हिंदू कल्चर था,
मिडिवल इंडिया में मुस्लिम आ गए, तुम्हारे यहाँ पे डार्क एजेस आ गई, तुम्हारी सभ्यता में पतन हो गया, डिक्लाइन सेट इन कर गया, और अब हम ब्रिटिश आए हैं तो हम तुम्हें दोबारा से मॉडर्नाइज करेंगे, तुम्हारा भविष्य हम उज्ज्वल करेंगे। ये बोल के इन्होंने हमारे साथ वाइट मैन बर्डन थ्योरी को प्रैक्टिस किया कि हम अनसिविलाइज्ड इंडियन जो हैं उन्हें सिविलाइज करने के लिए गॉड सेंट हैं, भगवान ने वाइट रेस को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है। सो दैट इज़ हाउ इंडियन हिस्ट्री वॉज डिवाइडेड। हम आज भी उसी डिवीजन के साथ हिस्ट्री पढ़ते हैं, एंशियंट मिडिवल एंड मॉडर्न। पहली चीज़ क्लियर। सो ब्रिटिश तो अगर बोलेंगे तो वो तो 1600 से बोल देंगे हम इंडिया आ गए और मॉडर्न इंडिया स्टार्ट हो गए। फिर वो बोलते हैं अगर हम 1600 में आए तो एकदम से तो हमने आपको नहीं सुधार दिया, 1757 में कहीं जाके हमारे पास थोड़ी सी पावर आई प्लासी जीत के, और उसके बाद भी ये तो नहीं कि पूरा इंडिया ही जीत लिया हमने, इट टुक अस क्वाइट सम टाइम, बाय 1849 फाइनली हमने पंजाब जीता है। इसके बाद हम थोड़े पावर में आए हैं, फिर रिवोल्ट ऑफ 1857 हुआ, उसके बाद क्राउन ने टेक ओवर किया, फिर हमने तुम्हारे देश में बहुत अच्छे से एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिटिकल रिफॉर्म्स किए और तुम्हें सुधारना शुरू कर दिया। इससे पहले भी हमने बहुत सारे सोशल रिफॉर्म्स किए, सती बैन की, विडो रीमैरिज को लीगलाइज किया, बट तुम लोगों ने अपनी पिछड़ेपन की वो एविडेंस दी हमें, जब हम तुम्हें सुधार रहे थे तुमने रिवोल्ट कर दिया कि हमें ही बंद करो, इंग्लिश को इंडिया से बाहर निकाल दो। सो हमें ये इम्प्रेस अपॉन कर करके एहसास दिलाया गया कि वी आर सो बैकवर्ड अनसिविलाइज्ड एंड बारबेरियंस दैट इवन इफ द ब्रिटिश ट्राई टू इम्प्रूव अस वी रिवोल्टेड एंड ट्राई टू आउट द ब्रिटिश फ्रॉम इंडिया, राइट। तो अब आज के बाद हमें ये पता कि मॉडर्न इंडिया की डेट नहीं है, एक टाइम फ्रेम है, उस टाइम फ्रेम को हम पढ़ेंगे आज। आई होप दिस इज क्लियर नाउ। दूसरी चीज़, अब मॉडर्न इंडिया में ब्रिटिश वर नॉट द ओनली यूरोपियंस टू कम टू इंडिया, मैनी अदर यूरोपियंस केम। किसी को सीक्वेंस पता है? ओके, डेन्स एंड द फ्रेंच। ओके, पोर्टुगीज सबसे पहले आए, फिर डच आए, फिर ब्रिटिश आए, फिर डेन्स आए, और लास्ट में फ्रेंच आए, फ्रेंच वर द लास्ट। तो इन पांच लोगों में से इंडिया में फाइनली सर्वाइव तो ब्रिटिश और फ्रेंच ने किया था फॉर क्वाइट सम टाइम, बाकी लोगों का हुआ क्या? कुछ कुछ चीज़ें ना, आज हम पहली क्लास में हैं तो एक दूसरे को सुधारते हैं, अगर मैं कुछ गलत बोलूँगा तो मुझे सुधारोगे, अगर मैं तुम कुछ गलत बोलोगे तो मैं सुधारूँगा। हम इंडिया में रहते हैं तो हम कौन है? इंडियंस। कोई हमें इंडियनर कहते हैं तो ब्रिटेन में रहने वाले ब्रिटिशर कैसे हो गए? वो तो ब्रिटिश हैं, राइट। सो जो ब्रिटिशर टर्म है ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में तो नहीं लिखती जाती, ये पता नहीं किसने कन्वीनियंस से बना दी ब्रिटिशर, कोई स्लैंग स्लूंग करने वाला होगा मेरे जैसा और उसने बोल दिया कि ब्रिटिशर, अदरवाइज अगर स्लैंग मारना है तो ब्रिटन कह देंगे, ब्रिटिश एंड ब्रिटन्स। ऑलराइट, तो ब्रिटिश ने आउटडू कैसे किया इनको? हाउ वर दे लाइक अनडन बाय द ब्रिटिश इन इंडिया? सब्सिडरी अलायंस तो 1798 में स्टार्ट हुआ है। देखो, बाय 1650 पोर्टुगीज कॉम्पिटिशन इज़ ओवर, बाय 1690s द डच कॉम्पिटिशन इज़ ओवर, 1750 आते आते तो डच ख़त्म ही हो गए थे, इंडोनेशिया सेटल हो चुके थे, डेन्स बाय 1770s आर आउट ऑफ द ट्रेड, देन सब्सिडरी अलायंसेस तो स्टार्ट ही उसके बाद हो रही हैं। अच्छा, एक चीज़ और, हम सबको ना पता नहीं शायद स्कूल टाइम में ये बताया गया है कि हिस्ट्री में कुछ भी लिख सकते हैं, है ना, बताया गया ना ऐसा कुछ गलत सा। तो आज एक लॉजिकल बात करते हैं, हाउ मेनी ऑफ अस आर साइंस स्टूडेंट्स? बल्क ऑफ, ओ माय गॉड, ह्यूमैनिटीज हैव बीन सो बैडली ट्रीटेड इन इंडिया ना। ओके, हम सबको ना एक चीज़ ऐसे समझनी पड़ेगी, H2O कहीं भी रखेंगे पानी है, यूनिवर्सल फैक्ट्स है ना। अकबर के डैड कहीं भी जाओगे तो हुमायूं रहेंगे ना, चेंज तो नहीं हो सकते। अकबर का बेटा जहांगीर ही रहेगा, उसकी मदर कौन होगी? जोधा। उसकी वाइफ कौन होगी? जोधा। हाँ हाँ, वाई आर लाफिंग? सेम नाम की नहीं हो सकती सास बहू? आई एम टेलिंग यू द ट्रूथ। अब ये नाम चेंज नहीं हो सकते ना। अकबर का बर्थ कौन से साल में हुआ? 1542 में,
14 साल का था जब वो राजा बना 1556 में. अब वो साल भी चेंज नहीं हो सकता. अकबर का राज्याभिषेक कहाँ पे हुआ? कलानौर में, वेयर ही वॉज कोरोनेटेड एज किंग, बटाले के पास गुरदासपुर में. वो भी जगह चेंज नहीं हो सकती. सो हाउ कैन वी से कि हिस्ट्री में कुछ भी लिख लो ठीक ही होगा? अनलेस वी नो द फैक्ट्स एग्जैक्ट, वी कैन नॉट राइट राइट आंसर्स. सो ये तो मन से बिल्कुल भ्रम निकाल देते हैं आज कि हिस्ट्री में कुछ भी लिख लो, कैसा भी लिख दो, सब चलेगा. अगर उसने ये पूछा तुमसे जीएस मेंस में, जैसे आजकल क्वेश्चन आते हैं, लेट्स से एक क्वेश्चन ये आ जाए कि अकबर के लैंड रिफॉर्म्स के बारे में बताओ, तो बताना पड़ेगा टोडरमल उसका रेवेन्यू मिनिस्टर था जिसने उसके लिए लैंड रिफॉर्म्स का पूरा प्लान तैयार किया था. ये थोड़ा तुम कुछ भी लिख दोगे तो वो तुम्हें मार्क्स देगा. और उसके लैंड रिफॉर्म्स में जब्ती सिस्टम था, करोड़ी एक्सपेरिमेंट था, ये टर्म्स लिखनी पड़ेंगी आंसर में, तभी मार्क्स मिलेंगे. और मैं सिर्फ वही टर्म्स आज यूज़ कर रहा हूँ जो एनसीईआरटीज में दी हुई हैं. सो एटलीस्ट हम लोग आज यहाँ से एक चीज़ लर्न करके चलते हैं कि हमें सबसे पहले तो सिर्फ और सिर्फ फैक्ट्स पे ड्वेल करना है, मन से कुछ नहीं लिखना. हाउ कैन यू चेंज हिस्ट्री? हाउ कैन यू एवर थिंक ऑफ इंट्रोड्यूसिंग समथिंग न्यू इन टू हिस्ट्री? हिस्ट्री इज़ वन ऑफ द मोस्ट रिजिड साइंसेस. उसमें जो हो गया, जो एक्सपेरिमेंट्स हो गए, वो फ्रीज हो चुके हैं, अब चेंज नहीं किए जा सकते. राइट? तो आज के बाद हम सिर्फ तब बोलेंगे और तब लिखेंगे जब हम 100% श्योर होंगे. दूसरी चीज़, हिस्ट्री में ना एक बहुत प्यारी चीज़ है, हिस्ट्री यहाँ से शुरू होगी और सीधी चलेगी. हम हिस्ट्री को ऐसे नहीं पढ़ सकते कि मैं ये बोल दूँ कि इस इवेंट के कारण ये हो गया, इस इवेंट के कारण ये तो हो सकता है कि ये बेस था और उसका रिजल्ट ये हो गया. हिस्ट्री को दो तरीकों से पढ़ते हैं. या तो हम पढ़ते हैं उसको रूट्स एंड फ्रूट्स के मेथड से. अब छोटे छोटे दो एग्जांपल देता हूँ रूट्स एंड फ्रूट्स के. ब्रिटिश इंडिया ना आते, राइट, तो इंडिया में मॉडर्न एजुकेशन इंट्रोड्यूस शायद लेट होती या ना होती, बट ब्रिटिश आ गए तो सही टाइम पे इंडिया में मॉडर्न इंग्लिश एजुकेशन इंट्रोड्यूस हो गई. जैसे ही वो आए, ब्रिटिश आना रूट हुआ, उसका फ्रूट हुआ इंग्लिश एजुकेशन. अब जैसे ही इंग्लिश एजुकेशन इंट्रोड्यूस हुई, ये एक नया रूट बन गई सोसाइटी में. इससे इंडिया में फ्रूट आया राइज ऑफ नेशनलिज्म. हमने वो कल्चर, वो लिटरेचर पढ़ा जिससे हमें नेशनलिज्म का मीनिंग समझ आया. जैसे ही राइज ऑफ नेशनलिज्म हुआ, ये एक नया रूट बना, बर्थ ऑफ कांग्रेस इसका फ्रूट हो गया. राइट? जैसे ही कांग्रेस का बर्थ हुआ, ये एक रूट हो गया, इसका फ्रूट क्या निकला? ऑर्गेनाइज्ड नेशनलिज्म स्टार्ट हो गई इंडिया में. फिर ऑर्गेनाइज्ड नेशनलिज्म एक रूट बना, उसका फ्रूट क्या निकला? मास पार्टिसिपेशन हो गई अंडर गांधी. जब तक सोसाइटी में ऑर्गेनाइज्ड नेशनलिज्म नहीं होगी, प्रॉपर लीडरशिप नहीं होगी, मासिस की पार्टिसिपेशन ही नहीं होगी. मास पार्टिसिपेशन रूट बना तो ब्रिटिश का विड्रॉल फ्रॉम इंडिया फ्रूट निकला, मीन्स इंडिपेंडेंस. सो आज से हम हिस्ट्री को रूट्स एंड फ्रूट्स की तरह पढ़ते हैं. हमें पता होगा ये इवेंट होगा तो अगला इवेंट हो सकता है, उसके बिना पिछला इवेंट तो पॉसिबल ही नहीं है. फिर हमें पेपर में क्वेश्चन आए प्री में, चार इवेंट्स लिखे और बोले अरेंज इन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर. हम तुक्का नहीं मारेंगे, लॉजिकली सोच के आंसर देंगे कि ये हुआ था उसके बाद ऐसा होगा. डन? सो आज से लॉजिक्स के साथ हिस्ट्री पढ़ेंगे. रट्टा नहीं मारना हिस्ट्री में कभी भी. रट्टा रुट्टा तो कुछ होता ही नहीं दुनिया में, इट्स ऑलवेज क्लैरिटी ऑफ आइडिया. ब्रिटिश ने किया क्या? देखो सबसे पहले बेसिक लॉजिक है, ब्रिटिश इंडिया में आए, यहाँ पे और लोग भी कंपटीशन में थे, नीड सबकी कॉमन थी. वो नीड कॉमन क्या थी? मैं इंग्लैंड से या यूरोप से एक लंबा सा रास्ता ढूंढ के आया हूँ, शॉर्टकट था पर वो बंद कर दिया गया. ऑल्टरनेटिव सी रूट ढूंढा गया जो वास्को डी गामा ने ढूंढा है, और केप ऑफ गुड होप को सरकम नेविगेट करते हुए हम निकल के अफ्रीका के नीचे से इंडिया आए हैं ट्रेड करने. इंडिया मीन्स ईस्टर्न साइड. यूरोप के लिए अगर ऐसा माने ना, ये वेस्टर्न यूरोप है जहाँ पे फ्रांस है, फिर सेंट्रल यूरोप में जर्मनी आ जाता है, फिर ईस्टर्न यूरोप आ जाता है तो रशिया के साथ लगता है. उसके साथ का जो एरिया आता है सीरिया वाला, इसे वो लेवेंट या नियर ईस्ट बोल देते हैं. फिर मिडल ईस्ट बोल देते हैं हम इसको, वो नियर ईस्ट. फिर इंडिया वाली साइड आती है साउथ ईस्ट, और फिर चाइना जापान वाली साइड आती है फार ईस्ट. इस पूरे ईस्ट के साथ ट्रेड करने के लिए ये यूरोपियन कंपनीज बनी हैं. इन्हें चाइना से भी सामान लेना है, इन्हें जापान से भी ट्रेड करना है, और इंडिया से भी ट्रेड करना है. अब जब इन सब देशों से ट्रेड करने के लिए ये लोग निकल आए हैं, तो कॉमन सेंस लगाते हैं. ऐसा सोचो तुम सब लोग और मैं, हम सब यूरोपियंस हैं और आज हम इंडिया की तरफ ट्रेड करने निकले हैं. ये ब्रिटिश लोग हैं, ये फ्रेंच हैं, ये डच हैं, ये डेन्स हैं, सब ट्रेड के लिए आ गए हैं. हम सब इंडिया से सामान खरीदेंगे, और पहले वो सामान काफ़ी कम मात्रा में जा रहा है, अब तो वो ज़्यादा मात्रा में जाएगा क्योंकि हम बहुत सारे लोग ट्रेड में आ गए हैं. जब इतना सामान वहाँ पहुँचेगा
डिमांड एंड सप्लाई का अगर मिसमैच हो गया, सप्लाई ज़्यादा हो गई डिमांड से, तो प्राइजेस क्रैश कर जाएंगे। अगर प्राइजेस क्रैश कर गए तो फिर हमारा ट्रेड प्रॉफिटेबल कैसे बचेगा? तो करना क्या है, बाकी सारे कॉम्पिटिटर्स को निकालो, सिर्फ हम ट्रेड करेंगे, ताकि सिर्फ हम इंडिया से या ई से सामान खरीदें और यूरोप को हम सप्लाई करें, और फिर हम उस डिमांड और सप्लाई को कभी मिसमैच में ना जाने दें। हमेशा ये हो डिमांड ज़्यादा हो, सप्लाई कंपैरेटिवली कम हो, ताकि हम चीज़ों को महंगे दामों पर बेच सकें, तभी प्रॉफिट होगा इस ट्रेड में। तो नीड है प्रॉफिट, जिसने हमें इंस्टिल किया कि हम बाकी कॉम्पिटिटर्स को इस ट्रेड से आउट्स कर दें। अब ये करने के अलावा एक और इशू है, मैं इंग्लैंड से इंडिया आ रहा हूँ ट्रेड करने के लिए, इंग्लैंड के राजा ने मुझे परमिशन दी है कि भैया तेरे अलावा इंग्लैंड से और कोई इंडिया नहीं जाएगा, आई गिव यू द मोनोपोलिस्टिक राइट टू ट्रेड विद इंडिया। बट इंग्लैंड का राजा ये तो नहीं बोल सकता कि फ्रांस से भी कोई नहीं आएगा, पोर्टुगीज़ नहीं आएंगे, डच नहीं आएंगे, डेन्स नहीं आएंगे, उनको तो उनके देश ने परमिशन दी है। अच्छा, क्या इंग्लैंड का राजा उस टाइम पे बैठ के ये बोल सकता है कि भाई मैंने अकबर को फ़ोन कर दिया, अकबर और किसी देश को नहीं आने देगा, बस तुम ही जाओ, तुम ही ट्रेड करो। सो इंडियन किंग्स विल गिव परमिशन टू वन एंड ऑल हूसोएवर इज़ टू कम टू इंडिया फॉर ट्रेड पर्पसेस। और हमारे मुगल एम्परर्स को तो ऐसा भी फील आ रहा था कि और लोग आएँ, उससे होगा क्या, इंडिया के ज़्यादा गुड्स की डिमांड पैदा हो रही है, हमारा ज़्यादा सामान बिकता है, हमारा प्रॉफिट बढ़ जाता है, वाई शुड वी स्टॉप पीपल फ्रॉम कमिंग। जितने यूरोपियंस आते हैं उतना हमारे यहाँ से सामान बिकता है, एंड वी मेक लॉट ऑफ मनी आउट ऑफ इट, सो वाई शुड वी इवन स्टॉप देम। सो सब लोग आके बैठ गए। अब हर देश को अपने लिए इंडिपेंडेंट एफर्ट्स करने पड़ेंगे, सो दैट दे गेट मोनोपोली ओवर दिस ट्रेड, वन बाय रिमूविंग द कॉम्पिटिशन फ्रॉम द यूरोपियंस, एज वेल एज गेटिंग सम स्पेशल प्रिविलेजेस फ्रॉम द इंडियन एम्परर्स एज वेल। अदरवाइज प्रॉब्लम क्या है, अगर तुम उस पीरियड को अंडरस्टैंड करोगे जिस पीरियड में ये ट्रांजिशन हो रही है, 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी आई है और 1707 तक औरंगजेब इज़ रूलिंग। इतने टाइम में तो मुगल्स आर क्वाइट स्ट्रांग, जितने उनके प्रोविंशियल लीडर्स हैं, प्रोविंशियल नवाब्स हैं, जो चाहे वो साउथ में निज़ाम हो या कोई भी हो, ये लोग अभी इंडिपेंडेंट नहीं है, ऑटोनमस नहीं है, जो मुगल एम्परर ने ऑर्डर कर दिया इन सबको मानना पड़ेगा। लेकिन जिस दिन औरंगजेब की डेथ हुई, उसके आने वाले 50 सालों में मुगल्स वीक होने शुरू हो गए, प्रोविंशियल लोगों ने अपने आप को ऑटोनमस करना शुरू कर दिया। अब जब ब्रिटिश इस 50 सालों में ट्रेड स्टैब्लिश करने जा रहे हैं, सिंपल एग्जांपल, मैं जाता हूँ हैदराबाद और मैं इसको बोलता हूँ, यार मुझे मुगल एम्परर ने परमिशन दी है कि मैं ड्यूटी फ्री ट्रेड कर सकता हूँ, आई एम नॉट रिक्वायर्ड टू पे एनी टैक्सेस इन योर प्रोविंस, एंड ही देन वेरी स्वीटली टेल्स, हु इज़ मुगल एम्परर, आई तो डोंट इवन बॉदर अबाउट हिम, आई कंसिडर माई सेल्फ टू बी एन इंडिपेंडेंट सॉवरन रूलर इन साउथ, I will not allow you unless you pay taxes to me or gratify me. कुछ रिश्वत दो या कुछ हिस्सा दो तभी ट्रेड करोगे। सिमिलरली मैं बंगाल जाता हूँ तो ये भी मुझे बोल देता है, कौन मुगल एम्परर, आई तो डोंट इवन बॉदर अबाउट हिम, डोंट यू सी आई हैव क्रिएटेड एन ऑटोनमस स्टेट फॉर माई सेल्फ, सो आइदर पे मी समथिंग एंड इफ यू डोंट वॉन्ट टू पे देन पे द टैक्सेस। इन दैट केस एक शेयर मैं मुगल एम्परर को दूँ, एक शेयर मैं प्रोविंशियल गवर्नर्स को दूँ, फिर तो डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑफिसर भी मेरे से शेयर मांगेंगे, तो मेरा ट्रेड प्रॉफिटेबल कैसे होगा? सो लेट्स डू इट लाइक दिस, मैं इंडिया की पोलिटिकल पावर ही एक्वायर कर लेता हूँ। इफ़ आई एक्वायर योर पोलिटिकल पावर, देन आई विल डिसाइड वेयर आई हैव टू पे टैक्स एंड हाउ मच टैक्स आई हैव टू पे। सो दिस वॉज द नेसेसिटी फॉर अ कॉमर्शियल कंपनी टू टर्न इन टू अ पोलिटिकल पावर, सो दैट दे कैन डिसाइड द नोमेनक्लेचर ऑफ टैक्सेशन इन इंडिया। इफ दे विल डिसाइड, दे विल ऑलवेज गिव बेनिफिट टू देयर रिस्पेक्टिव कंपनी एंड ट्रेड विल बिकम मोर एंड मोर प्रॉफिटेबल फॉर देम। नाउ हाउ टू एक्वायर दिस पोलिटिकल पावर, here your subsidiary alliance comes, it is not for the other Europeans, it is for the Indians. Now let's take one example, I defeated this first person in Bengal, after defeating this person I removed her and declared that now I am going to be the king of Bengal. If I will declare this, this is Bengal, next is Awadh, UP, Bengal ke sath UP lagega, this is Awadh, the Nawab of Awadh will become apprehensive that next is my turn, he may contact Marathas, let's be friends, together fight the British and defeat them. They may also contact Nizam of Hyderabad. They may also contact Maharaja Ranjit Singh to join hands. If all of the Indian rulers join hand and start fighting against the British, I understand as a British that we are handful of people. How can we fight against all the Indian ruling classes all together? They will have a lot of manpower. We have come from England, that's a small island nation. We are not just focusing on India, we have already created an independent empire in America, 13 American colonies. We are moving towards Africa, we are focusing on Latin America. How can we focus on India with this much of limited manpower?
राइट. सो नाउ व्हाट आई हैव टू डू इज आई हैव टू टॉक टू यू ऑल पीपल, इंडियन पीपल, इन वन सच वे दैट आई नेवर लेट यू अंडरस्टैंड दैट आई एम हेयर टू विन यू ओवर. हाउ इज इट पॉसिबल? आफ्टर डिफीटिंग हर, इंस्टेड ऑफ डिक्लेयरिंग माई सेल्फ द किंग, आई इंस्टॉल्ड द नेक्स्ट गर्ल ऑन द थ्रोन ऑफ बंगाल. मीर जाफर विल बिकम द न्यू नवाब वंस सिराजुद्दौला इज रिमूव्ड, नॉट द ब्रिटिश. बट वाइल आई मेक हर द न्यू नवाब, आई टेल हर दिस इज माई एफर्ट दैट यू टूडे बिकम द नवाब ऑफ बंगाल. सो यू हैव टू बी अ पपेट इन माई कंट्रोल. आई विल डिसाइड द पॉलिसीज, यू विल जस्ट एग्जीक्यूट दैम. बट इन यूर सराउंडिंग्स नो वन नोज दैट यू हैव बीन अपॉइंटेड एज अ पपेट. फॉर द इंडियन मासिस और द इंडियन ऑडियंस द मैसेज इज द ब्रिटिश आर ओनली हेल्पिंग द इंडियंस एंड दे आर नॉट हेयर टू कंट्रोल द पोलिटिकल पावर इन इंडिया. आफ्टर दिस देन आई विल मूव टू अवध. वाइल आई डिफीट द किंग ऑफ अवध, आई विल नॉट रिमूव हिम, नवाब ऑफ अवध. I will ask him to continue but under my protection. Right? Then I will move towards Mysore. I will defeat Hyder Ali and then I will defeat Tipu Sultan. But I will not remove Indians from power. Instead, what I will do is I will install the Wadiyar dynasty, the kings who were ruling Mysore before the rise of Hyder Ali. I will reinstall them. The Indians will again come to power. Then I will go to Maratha's land. I will not remove Chhatrapati, I will only pension him off. Chhatrapati will become a pensioner of the company. That means he will sit at one place in Satara and then he will sign the deeds for me. Up to 1848, Chhatrapati will continue to be in position. Right? Then till the time Maharaja Ranjit Singh is alive, I am not going to fight wars in Punjab. I will sign a friendly treaty with Maharaja Ranjit Singh. After death of Maharaja Ranjit Singh, when Punjab will become utter chaotic state, then I will intervene. Circumstances will favor, I will defeat Punjab in the first Anglo-Sikh war, but will not remove Rani Jinda, the widow of Maharaja Ranjit Singh. She will continue with Daleep Singh, a 6-year-old child, as the new king of Punjab. So that nobody should know this, that my intention is to win over India and become a new ruler. Once all of you are defeated, now can I declare it that I am the king of India? While defeating you, I adopted the policy called subsidiary alliance. Now, how that policy helped me? First one was to be defeated is Sirajuddaula, the Nawab of Bengal. And in his place, Mir Jafar is installed. Then Mir Jafar was removed and Mir Qasim was enthroned. Mir Qasim, again, when he tried to seek freedom from the British control, he was again removed. Then they fought Battle of Buxar. After defeating them in the Battle of Buxar, I got Diwani rights. Now, when I got Diwani rights means I will start collecting revenue from India. Taxes will be collected by the British. The beauty of the thing is so simple, which we seldom understand. Before this event, 1765, company will get Diwani rights, right? Now that before this time, what will happen? I come from England to buy your products. When let's say I have to buy this marker from you in India. I have to pay you something for this. If I pay you my country's money to you in India, I hope you understand 1760s or 1750s is no time of international currency system. There is no dollar or nothing like euro which can be accepted anywhere. So you Indians will tell me, see, we don't know this money. It has no value for us. Either pay us in our money or pay us in gold. Right? So the British had to bring bullion from England to pay to Indians for the products that they buy from India. Today we got the Diwani right in Bengal, Bihar, Odisha. From these three provinces, I will collect the money from Indians. Once I collect money, I will give one part of it to the Indian Nawab. Another part will be left with me as Diwan of these three Subas provinces. The money that is left with me, I will give it back to Indians and buy their products. Once I give your money to you, you cannot deny to accept it because it is recognized by your emperor in India. Now I pay you your money and take your products and take them to England to sell. Look at the system, how it works now. There is nothing that is to come from England from this moment onwards. You will give me your money, I will give it back to you and buy your products. Pauperization of India is to set in. This is what we call drain of wealth. Now no money is invested into Indian market, but your products are being bought and then they are sold. Look at my profit now. How much did I invest to buy your products? Literally nothing. And then even if I sell these products now at rock bottom prices, can any other person compete against me? Still, I will have the maximum margin of profit.
दिस मनी विल नाउ हेल्प इंग्लैंड टू एक्सपीरियंस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन. दिस मनी विल बी इन्वेस्टेड इन टू R&D, राइट? एंड देन दे विल कम इंडस्ट्रियलाइज. वंस दे बिकम इंडस्ट्रियलाइज, द फर्स्ट एफर्ट ऑफ द ब्रिटिश विल बी टू टेल यू पीपल, ऑल यू पीपल, नाउ यू बिकम इंडियंस, राइट? दे आर द वंस हु आर द क्राफ्ट्समैन इन इंडिया. यू प्रोड्यूस सो मेनी थिंग्स, हैंडमेड क्राफ्टमैन, लाइक आई होप यू अंडरस्टैंड, इवन टूडे हैंडमेड थिंग्स आर मोर एक्सपेंसिव, राइट? एंड दे आर मोर इन डिमांड. If you people continue working like this and making lot of money, then who will buy the British finished goods by machines? So now is the time that the Indian craftsmen, they have to be overthrown. Your industry must die so that in India the demand for British machine made goods is created. But for that, so that you should buy the British goods, your tastes are to change. Many of us are Punjabis here. No, I will make some joke in Punjabi, which we all can understand, but online students perhaps not. So I will try to translate it. Right? Okay. Now, we are Punjabis. Svere lassi peeni hai. Simple. Have you ever heard ki svere utke cold coffee peeni hai Punjabiyan ne? But now to we do. Tumhara culture change karna padega. Tabhi to unke products ki demand hogi. Toti paan wale jinna paan te laane hai. अदरवाइज तो तुम धोती पहनोगे. यू विल रैप अराउंड अ ड्रैपर एंड यू विल मूव अराउंड. हाउ विल यू बाय दे जीन्स? हाउ अबाउट शूज? असी तो चप्पल पाने वाले भी नहीं सके, खड़ावा पाने वाले सी या जुत्ती पाने वाली, खसा पाने वाले. हमें उन्होंने नाइकी एडिडास देना है, उसके लिए डिमांड क्रिएट करनी पड़ेगी. कल्चरल हेजेमनी क्रिएट करनी पड़ेगी. हाउ इट इज़ टू बी क्रिएटेड? दे हैव टू इंट्रोड्यूस योर देयर एजुकेशन इन टू योर सोसाइटी. रीड वट दे आस्क अस टू रीड. And then believe that what they want us to believe. Their culture is superior. Their way of life is superior. Their products are superior. Their language is superior. Everything that is British is good. Everything that is not British is not good. I give you a simple example how they created that cultural hegemony in India. You will now relate with it better. If someone today cannot speak impressive English, irrespective of the fact that what is the level of knowledge in that person, we seldom believe that he is an intelligent person. But if he speaks good English, even if he is naive in many other things, seems to be intelligent. If someone is not fair in color, not handsome, right? Otherwise, the British themselves, what they say? Tall, dark, handsome. For them, it is dark that is handsome, but for us, it is white, fair complexion that is better. So they superimpose their ideas on our society so that we should start thinking like them. There was a person by the name of Macaulay. Have you heard about him? He is the one who introduced modern education in India. He is the one who wrote IPC and other things. He is the father of English language and father of Indian legal system in India. So what he said is, I want Indians in blood and color, but Europeans in taste. How can I change your DNA? You will remain Indians, but I can change your taste through your modern ideas of education. So this is how they try to change us. Now, while changing us, once they got the political power in their hand, what they did? They defeated the Nawabs of Bengal. Then they subdued, I'm using a different word. They defeated Nawabs of Bengal. They subdued the Nawab of Awadh. It is subdued and not defeat. I hope you understand the difference. What is the meaning of these two words? Subdue karna, teko daba diya. Apne control mein le liya. Right? Same way they subdued Nizam of Hyderabad, but they defeated Mysore, they defeated Marathas, they defeated Sindh, they defeated Punjab. After defeating all these states, now they are the political masters. But wherever they will win, let's take this example to make it very simple for all of us. They started from the side of Bengal, Plassey and Buxar. Now they are having power in Bengal, Bihar and Odisha. This is the area under British control, right? So here they started with permanent settlement of Bengal, a new land revenue system. The British designed a new land revenue system through which they will collect money from Indians, and then that money will be used according to their ideas so that they should make a lot of profit out of this trade. With this money, not only trade will be facilitated, but administrative and military things will also be taken care of. In Bengal, they will provide us with a new set of administration, as well as they will enhance their military power.
With that enhanced military power, they will start moving downwards. After defeating Mysore, subduing Nizam of Hyderabad, they have now conquered South India. In South India, they will then introduce Royatwadi system, a new land revenue system, which will have more disastrous effects for India as compared to this one, right? Then with the help of the money and the forces created from South India, they will move towards Western India and defeat Marathas. After defeating Marathas, the same system will be little modified and introduced as Royatwadi system here. Again, Royatwadi part 2 in Maharashtra, more taxes collected, more forces generated. Now they will move towards first Sindh and then Punjab and Central India belt. After defeating them, they will introduce Mahalwadi system in this area, a more destructive system for Indian agriculture. Now, if we relate two things, if my primary sector is loss making, how can I even think of having a secondary or a tertiary sector in economy? If agriculture is profitable, I can invest some money into my industry. But when agriculture itself becomes destructive, how can I invest into industries? So with these things, deindustrialization in India took place. India became deindustrialized. No industry is left and no industry can be set up in India in future even. So now India has become a subsidiary economy to the British, subservient economy. They will produce and we will consume. They ensured this, which means neither agriculture is profitable nor there is industry. Where there is employment in India then? It's poverty, unemployment, disease and hunger. With all these things, I hope you understand, the people become restless. That means revolts are a natural outcome now. The impact, now again understand by root and fruit method. Coming of Europeans becomes a root, right? For which the root earlier was demand for Eastern goods in Europe. Coming of Europeans is a root. The fruit will be British conquest. The British conquest then becomes the root and exploitation of Indians become the fruit. The exploitation of Indians become the root and revolts become the fruit. This is how it happened. Now that the revolts are to happen, when Indians were not very well organized, they were not educated, they were not aware of the constitutional methods of agitation like writing articles in newspapers or sending letters to the authorities, what will be the method of revolt at that time? Violence. So the initial tribal peasant revolts have to be violent. You have no other mechanism. You don't even know that you can go to a court of law and file a case against somebody. When you had no such knowledge, you always had to pick up arms and fight against such people who are your exploiters. Can you tell me who's your exploiter today? Who represents the government? I live in a village, a remote village, where I seldom see any DC or SSP. DC or SSP will never come to a village, not even your DSP will come to a village, and not even that SDM. Whom I will look to? The local element. So when we will start fighting, it will be very difficult for us, the Indians, to identify the real enemy. Instead of fighting against the British, we will start fighting against the natives, who will be considered to be the agents of exploitation. Because I was not very well aware that the British are the persons who are exploiting us. They were sitting in the cities, in the villages, the local native agents of the British were the ones who were indulging to exploitation on behalf of British. So the problem is we failed to identify the real enemy. Two, we could not organize ourselves. Three, we always used violence. Now what will happen? Whenever you Indians, the peasants, the tribals, the common Indians, you will revolt against a local agent of the British. The British will get a genuine excuse. This is breakdown of law and order machinery and we have to intervene because we are the administrators. Kahin bhi dange ho gaye hain, kahin bhi qatlayam ho gaya, we have to intervene and we have to bring back the system of law and order in this region. So British involvement will always come as a restoration of law and order and not as exploitation. So you will never really identify that British are your enemies. And that was the beauty. Now what the British have done related with this, by introducing permanent settlement of Bengal, they made someone a zamindar. An Indian person will become a zamindar, right? He will come and ask you to pay your rent. The British will take tax from the zamindar.
दे सेड जमींदार कैन पे द रेंट टू द लैंडलॉर्ड, लैंडलॉर्ड विल कलेक्ट द रेंट फ्रॉम द पीजेंट एंड देन दिस लैंडलॉर्ड विल पे टैक्स टू द ब्रिटिश. वी विल फिक्स आवर टैक्स फॉर वन टाइम. रेंट इज द विश ऑफ द लैंडलॉर्ड. इफ यू वॉन्ट टू इंक्रीज ही कैन इंक्रीज, इफ यू डोंट वॉन्ट ही वॉन्ट इंक्रीज. वी विल ओनली आस्क फॉर द रेंट. नाउ दैट जमींदार वेन ही इज इन ट्रबल by paying taxes to the British is left with not much money, he will try to enhance his rent. When he will enhance the rent, the peasant will revolt. The authorities will say, see, we have not increased the tax. It is the landlord who has increased the rent. So who is your enemy? So against whom the Indians will fight? The Indians themselves. So it was the genuine problem of our society that we were not even able to understand that who is the enemy. That means it was unorganized sort of nationalism which cannot even be called nationalism at that time. It will take some time for the other leaders to emerge, the middle class leaders, who will then convey, educated people convey to the Indian audience that see, it is not that ki British are not our exploiters or the natives are our exploiters. We have to organize ourselves and fight against the British and seek freedom from them. Only then that nationalism in the shape of Congress will emerge. Before Congress, all the agitations, they were targetless. They could not even identify that whom they have to fight against and what they have to seek. Most of the peasants, while fighting against the local agents, moneylender or landlords, you know what was the slogan? We want to be the royals of the crown or the queen. Hamein England ke raja ke adheen kar do, hum apne logon ke adheen nahi rehna chahte. Now when you will go and read this in NCERT, you will be surprised that yes, they were demanding ki hume England ke raja ke control mein kar do, Indians hume zyada loot rahe hain. This is how British created that environment in India. Clear? Secondly, now another impact of this British conquest. Now that I have conquered India, I am trying to impress upon something new to you guys. That something new is very simple. You believe in one specific God and you believe in another specific God. He and she believes in some other gods. So we have our Christ. Now that we have come to India, we have to like indulge into that spreading of gospel of the Christ as well. Let's try, if you people, this Indian audience, even the Africa, they converted into Christianity. Some part of Middle East, they converted into Christianity. Initially they tried but couldn't. So in this side, they will also try to impose their religion on us. Once they will try to impose their new religion on us, they have to first tell us the problems of our religion. So while telling the problems of our religion, they have to condemn our religion. This is bullshit in Hinduism, this is bullshit in Islam, and this is bullshit in Sikhism. Can we buy this? Forget about 1700s. How about in 2018? If today I start telling you what are the problems in Hinduism, what are the problems in Islam, and what are the problems in Sikhism, how many of you will buy that? Apni jaan bachani te main chup hi dama. Right? Otherwise, we Indians till date are very emotional for religion. And indeed everybody is, it's not about Indians, even Christians are very comfortable being very, very protective for their culture and religion. Now that they started condemning our religious beliefs, let's take the basic example. I give you that same example. You Indians, so uncivilized, you can kill your young girls. You indulge into female feticide or infanticide. You burn your widows like on funeral pyres, sati system. You don't send your girls to schools and colleges. You don't give them share in their property, ancestral property. You don't focus on equality. You morons, you are backward, you are uncivilized, you are this, you are that. Your religion is so pathetic. It allows this Devdasi culture. It has this, it has that. Look at your gods. Krishna, he has 16,000 wives. This is your culture. He can run away with the clothes of the girls, taking bath in the stream. Is this the culture? Is this your religion? This is your gods. Rama left his wife. 2018 है, तुम चंडीगढ़ में बैठे हो, सुन रहे हो आराम से. यही कोई होता ना अयोध्या में, अभी तक पत्थर आ गया होता ना. और ब्रिटिश बता रहे हैं, तुम्हें तो वैसे ही अच्छा नहीं लग रहा होगा. नाउ दैट दे हैव कंडेम्ड योर रिलीजन, यू हैव टू कम अप विद अ नैरेटिव वेयर यू विल शो द स्ट्रेंथ ऑफ योर रिलीजन. व्हाइल डूइंग दिस यू विल इंडल्ज इन टू समथिंग कॉल्ड एग्जैग्रेशंस. समथिंग गुड यू विल कम अप विद, समथिंग फेक यू विल कम अप विद कि आवर रिलीजन हैज गॉट दिस गुड और दैट गुड. This is the time of the introduction of social reform movements in India. They came as a reaction and a response to what the British were preaching about our culture. What Ram Mohan Roy did, he read Vedas and Upanishads, translated them into English,
एंड ब्रॉट अ कॉपी टू विलियम बेंटिक, शो मी वेयर दैट सती वॉज प्रैक्टिस इन इंडिया इन द पास्ट इवन. इट वॉज नॉट द नॉर्म इन इंडियन सोसाइटी, समहो इट वॉज इंटरपोलेटेड, इट वॉज एडिड टू अवर कल्चर समवेयर इन द मिडल एजेस एंड इट हैड सम नेसेसिटी एट दैट टाइम. इट वॉज नेवर अ नॉर्म ऑफ द सोसाइटी फ्रॉम द वेरी स्टार्ट एंड इवन वी डोंट अप्रिशिएट दिस सती प्रथा. यू कैन अबॉलिश इट. एंड देन द ब्रिटिश अंडर द इम्पैक्ट ऑफ दिस डिमांड फॉर सोशल रिफॉर्म हैड टू एग्री टू द आइडियाज ऑफ इंडियन रिफॉर्मर्स. दे हैव बीन एजुकेटेड इन इंग्लिश, राममोहन रॉय, विवेकानंद, दयानंद. दयानंद इज नॉट एजुकेटेड इन इंग्लिश. विवेकानंद यस, दयानंद यस, सर सैयद अहमद खान यस, एंड राममोहन रॉय, एम जी रनाडे, ऑल दीज बिगर नेम्स दैट वी विल बी डिस्कसिंग इन द सब्सिक्वेंट लेक्चर्स, दे ऑल आर इंग्लिश एजुकेटेड पीपल. नाउ दे कम एंड दे से, सी यू हैड कम टू इंडिया विद द आइडिया ऑफ वाइट मैन बर्डन. यू टोल्ड अस दैट यू आर सुपीरियर. नाउ वी आर टेलिंग यू दैट दीज आर द इल्स दैट आर रिफ्लेक्टिंग इंडियन सोसाइटी. सो पिक अप दैट सर्जिकल नाइफ एंड एम्पुटेट दीज ईविल्स फ्रॉम आवर सोसाइटी. दिस इज योर जॉब, सो इट शुड बी वेल डन. नाउ नाउ द ब्रिटिश आर हार्ड प्रेस टू इंट्रोड्यूस दोज रिफॉर्म्स. फॉर द इंट्रोडक्शन ऑफ दीज रिफॉर्म्स देर विल बी अगेन टू टाइप ऑफ रिस्पॉन्सिस. देर विल बी वन सेट ऑफ पीपल हु विल स्टार्ट अप्रिशिएटिंग द ब्रिटिश फॉर दीज रिफॉर्म्स. There will be one set of people who will seek it as an interference into our customary beliefs. Those who believe it to be interference, they became the reactionaries. A reaction came like Arya Samaj, Wahhabi movement, these kind of ideas. Those who believe that this is good and this will improve our society, they became the bigger reformers. Like one good name, Jyotiba Phule. Any other person? Keshav Chandra Sen. You know, there are multiple names. They will ask for more reforms. Now a culture will develop related with the second event. Now you people were asking me for some reforms. I am your British governor. He said, sir, can you ban sati? He is Ram Mohan Roy. I said, okay, done, we will do it. He came and asked me, he is Keshav Chandra Sen, let's say he is Ishwar Chandra Vidyasagar. He came and asked me, sir, can you please legalize widow remarriage in India? I said, okay, let's do it. Keshav Chandra Sen came and said, sir, can you please ban widow remarriage in, allow widow remarriage in India? No, no. Can you please ban child marriage? Keshav asked. I said, okay, done. Let's do it. Now that I am saying it at every subsequent stage, okay, yes, and we can do it. It means that if Indians approach with a logic, the British are ready for reforms. That gave some courage to this set of people. Sir, can you introduce elections in India? Sir, can you please allow Indians to contest the elections? Sir, can you please let Indians be the ministers in the Central Assembly, in the Central Council? Sir, can you please quit India? That created the logic, na? Had the British on the day one said, he would have come like Raja Ramona, sir, can you ban Sati? No, get lost. Would you ever come back to ask, sir, can you please start elections in India? You would not have. So social reform was the prelude to the rise of nationalism, because the British showed that, yes, they are in for reforms. You could ask for now, after social reform, the political reforms. This is how nationalism emerged in India. Now they ask a simple question in paper. In what sense social reform was a prelude to the rise of nationalism? Can you relate it now? Though we cannot write answer today, this is just an introductory class. But yes, we will start narrating the things in one such way that you can link up the things and start writing your answers in a proper shape. Clear? Any doubts up till this point? Simple? Now let's talk about organized nationalism. So what has happened is, so far the British came, the British conquered, the British tried to reform according to their whims and fancies. This reform had reaction and response. The reaction was tribal and peasant revolts, and the response was social reform. Together they culminated into a bigger event. The event is rise of nationalism. Together now you understand that the British are in for reforms. You are upset with the British and you want to revolt. The two things will then merge and take the shape of nationalism. But in between, between these bigger event of Indian nationalism, there is a watershed. Now this is revolt of 1857. Now why this is a watershed? Earlier what was happening? I conquered Bengal, the people of Bengal revolted, they were subdued and they were then kept silent for a while. Then people of Awadh revolted, then people of Mysore revolted,
then people of Marathas land revolted. If you will start looking at the things now, things will become so simple. Bengal was the first to be conquered. Once Bengal was conquered, the tribals and the peasants in the area of Bengal, Bihar and Orissa, they will revolt. Why we always write a question like this? The peasant and the tribal uprisings were an isolated event in Indian history. They had to be isolated. It happened in Bengal. I became the governor, the British governor. I introduced one set of land reform in Bengal. By that time in Maharashtra or in Punjab or in South India, the British have yet to enter as rulers. The people of Bengal will revolt. When the people, the tribals, the peasants of Bengal revolted, they were crushed with an iron hand and they realized that we are of no match to the British. Meanwhile, the British won South India. The Mahalwadi, the Rathwadi system was introduced and other ideas were introduced. Now the South Indian polygars or some other people, they will revolt. The tribes in South India, Vellu Thampi revolt and others, then they will be subdued. Now even they have understood that we are of no match to the British. Then they will move into Western India. Now Bheels and others, they will revolt in this part. Then they will come to Central India, Munda rebellion type things will start happening, and Punjab, where the Namdhari movement and other events will take place. So wherever the British will go, they will introduce new taxation systems, new norms and new education, which will be then agitated against by the locals, and then there will be revolts. These revolts were sporadic, they were local in origin and local in impact. But when 1857 took place, it covered most of North India and Central India. And it was one such watershed event that led to not only change in administration, but also change in political policies toward India. Whereas before this, the direct intervention of the British Parliament and Crown was quite limited in India. After 1857, the intervention of British Crown became direct for India. The East India Company was abolished, it was called back, and the British Crown took over direct responsibility for India. So that is why it becomes a watershed. Before it, any event that happened was only isolated event. After this, now whatsoever will happen, it will be organized. 1857 is the revolt. 1870s is the time when organizations like Pune Sarvajanik Sabha and then Indian Association of Surendranath Banerjee are born. Now they will bring people from different corners of India to a common platform. Once a common platform is created, it is 1885, Indian National Congress is born. Now how this happened and how the things were managed? Let's try and understand this. There have to be some rational causes behind the rise of this nationalism as well as organization of Congress. So what do you think is the major reason? What led to the birth of Congress, or what led to the rise of this nationalism in India? Can anyone explain? 10th tak to by default sabne padhi hai, if not by choice. Wo log kaun hai jo bhi undergrads hain? To tum logon ko to bahut saal nahi ho bhi 10th kiye fir. Postgrads ko to ho gaye 5-5 saal. To yaad hai kuch 10th tak jo padha tha? अच्छा टेंथ तक ऐसा क्यों होता है कि एसएसटी का नाम सुन के जान निकल जाती है? अच्छा इस कोर्स का ना इंटेंट, आई होप चेतन ने बताया होगा, इस कोर्स का इंटेंट भी यही है कि 6th, 7th, 8th, 9th, 10th जो फॉर्मेटिव स्टेजेस थी जिनमें हमें ये चीज़ें पढ़ लेनी चाहिए थी, वहाँ पे हमने इनको इग्नोर कर दिया ना. माई डॉटर नाउ इज़ इन +2 एंड उसकी ना बहुत सारी फ्रेंड्स पीछे अपने पेरेंट्स के साथ आई थी काउंसलिंग के लिए, तो वो मुझे पूछ रहे थे क्या करें. मैंने बोला अभी इस साल तो इनको घर पर बिठाओ. एंड देन वन ऑफ देम सेड, सर अंकल हमने गलती क्या की है? तो पहले तो मैंने इसको ये बोला, बेटा मुझे अंकल बोला ये बहुत बड़ी गलती है. बट इन एनी केस, गलती सबसे बड़ी ये होगी तुमसे कि तुम्हें ये एनसीईआरटी अच्छे से साथ साथ पढ़ लेनी चाहिए थी, तुम गाइड्स पढ़ते रह गए. और गाइड्स भी ऐसे पढ़ी हैं कि टीचर ने बता दिया कि ये इंपॉर्टेंट है ना, बस तुमने वही पढ़ लिया, पेज फोल्ड किए, उतना पढ़ा, ऐसे हाथ रखा, दो बार पढ़ा और पेपर में जाके लिख दिया, और उसके बाद दोबारा कभी नहीं पढ़ा. इफ़ एनी ऑफ यू इज़ अ सीरियस पर्सन, नॉट फॉर यूर सेल्फ बट फॉर योर सिबलिंग्स एंड अदर्स, start telling people, start reading NCERTs properly. You know, these are so beautifully summed up books. The only problem is they are so badly scattered. Ek fact yahan padha, ek fact wahan padha, ek fact wahan padha. Isko ek baar streamline kar do. I can assure you one thing. Aaj ghar jaake NCERT utha ke padhoge na, ab tumhe wo scattered fact organized dikhne shuru ho jayenge. Kyunki aaj main unko integrate kar raha hu. Ek maine 6th 7th 8th ke chapter se utha liya, ek maine 12th ke chapter se utha liya aur unhe integrate kar diya.
अब जब हम अगले 4-5 दिनों में सारी एनसीईआरटीज पढ़ लेंगे हिस्ट्री की, यू विल बी अंडरस्टैंडिंग यार हुआ क्या है कि 6th में अगर मैंने देखा था कि ट्राइबल रिवोल्ट होते थे, सॉरी 8th में, तो 12th में बताया कि ट्राइबल रिवोल्ट के इम्पैक्ट क्या होते थे, उन्होंने अलग अलग सालों में रखा हुआ है. बट देन दैट इज़ द पॉइंट कि हम 6th क्लास में थे, 7th में थे, 6th में मुझे बताया गया था कि पार्लियामेंट होता है, 7th में मुझे बता दिया पार्लियामेंट के अंदर बिल भी आते हैं, 8th में मुझे बता दिया बिल पास होने के बाद क्या होता है, 9th-10th में मुझे वो इलेक्टोरल सिस्टम्स मिले गए. सो वहाँ पर उन्होंने मेरी स्टेजेस को फॉर्मेट किया था, पर हुआ क्या 6th की बात मैंने 7th में जाके दोबारा पढ़ी नहीं, तो मैं भूल गया लिंक्स कैसे करने हैं. तो अभी इन अगले 1 महीने में सिर्फ ये लिंक्स करने वाले हैं. अच्छा, अब राइज ऑफ नेशनलिज्म के लिए सबसे पहला कॉज पता है क्या है, प्रेजेंस ऑफ द ब्रिटिश इटसेल्फ. अगर ब्रिटिश ना होते ये नेशनलिज्म कैसे होती, और उसका सिंपल लॉजिक, ही लिव्स इन, लेट्स से एक ना सिंपल लॉजिक बनाते हैं, पंजाब के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं. पंजाब में उस टाइम पे देयर वाज वन महाराजा ऑफ पटियाला, देन देयर वाज राजा ऑफ नाभा, देन देयर वाज अनदर फरीदकोट, थ्री मेन किंग्स. नाउ लेट्स से दिस पार्ट ऑफ द क्लास लिव्स इन पटियाला, हाफ ऑफ दिस साइड लिव्स इन नाभा एंड द अदर हाफ लिव्स इन फरीदकोट. इफ द किंग ऑफ पटियाला इज गुड और बैड, डज इट मेक एनी डिफरेंस टू टू ऑफ यू? Obviously, है ना, his rule is meant only for them and not for all of us. Now somehow, if it is only the British who rule over all of us, then if we are good or bad, it make difference to all of us. So what British did, they conquered almost 75% of Indian territory, or 60% of territory and 75% of India's population. Now when this much of people, they directly are ruled by me, any of my wrong policy will have the same impact on all of you. There will be common supreme. Yes. You will identify a common enemy, right? Identification of common enemy will lead to rise of nationalism. See, let's be Punjabis and be true Punjabis. भाई मेरे लिए भी यही पैड़ा, तेरे लिए भी यही पैड़ा, कट्ठे मिलके टाइए. He is bad for you and bad for me. Let's join hands and beat him. That's what Punjabis do. So that's what the Indian nationalists did. Indian nationalists, let's say from Punjab, let me be Udham Singh. Let me be Kartar Singh Sarab or anybody. If I go and meet somebody from Bengal and I don't know how to speak Bengali, I can at least in my way of English speaking can convey simple idea. My money taken away. Your money? And he said, taken away. So Bengali said taken away. I could understand now. Taken away, taken away. It's one of the same thing. Let's join hands and save the money. So that means, but for the common enemy, common language was very important. Had there been not a common language, it would have never been possible for us to connect with each other and identify a common enemy. With this common language which British gave us, we got a lingua franca. Lingua franca means the language that each and every one of us can understand. Now another challenge is, I am a Punjabi, I have to go and meet a Bengali or a Marathi or somebody in South India. The British said, okay, we introduce some new means of transportation for you. Travel fast. With that new transportation, not just the people but the ideas will move very fast. Something that is planned by Bengali will come to knowledge of Punjabis very easily. So modern education, modern transportation, common enemy, three things led to rise of nationalism. Beyond this, everything is dependent on these three ideas. And if someone is feeling sleepy, we can arrange a cup of tea. But yes, nobody can yawn in our classes even if they are free. Yawning is one such rude expression which means I am not interested. I hope I am right. If I am sitting somewhere and listening to somebody and I am saying, so can I go? It's an expression, can I go? So whosoever intend to go, yes, you can go. We can stop for a while and if somebody is getting bored now, we can say bye. And don't hesitate. Wastage of time is the biggest crime. Anyone who intend to leave, pack up your bags and move. Pehli baar hai, do logo ne yawn kiya, maine bol diya. Iske baad dobara hoga, bolunga, aap utho yaar, jao. Fir main pinpoint kar dunga. To isse better hai, tum pehle hi uth jao. Kisi ko jana hai? Acha, jisne yawn kiya, usne sabse pehle, nahi, maine nahi jana. Baki sab theek hai. Acha, hum try karenge agli baar ki jab bhi koi yawn kare. पंजाबी यार बंटे बहुत खेडे, मैं अहम मारना जाग के, राइट, और सीधा अंदर जाएगा, ये पक्का है. टीचा बहुत खेला मैंने बचपन में. चलो अब इसके बाद दोबारा यौन नहीं करना.
और दूर का निशाना मेरा ज़्यादा अच्छा है, पास वालों को तो मैं मुँह ही डाल दूंगा। चलो अब आओ, अब कोई जॉन नहीं करेगा इसके बाद। तो अभी हम आ गए राइज ऑफ नेशनलिज्म पे, तीन बेसिक कॉजेज अंडरस्टैंड कर लिए। अब इसके बाद ना हुआ क्या कि कुछ ऑर्गेनाइजेशंस रीजनल लेवल्स पे बने। रीजनल लेवल्स पे हुआ क्या, लेट्स टेक वन एग्जांपल। सबसे पहले ना जो लैंडलॉर्ड्स हैं, लैंड होल्डर्स हैं, वो थोड़े ऑर्गेनाइज होने शुरू हो गए। जैसे कि बंगाल लैंड होल्डर सोसाइटी बनी, इन लैंड होल्डर्स ने अपने राइट्स के लिए ब्रिटिश के साथ नेगोशिएट करना शुरू किया। धीरे धीरे इनकी देखा देखी मिडिल क्लास जो यूरोप से पढ़ के इंडिया वापस आई है, उन लोगों को लगा यार ब्रिटेन में जो एक वर्किंग डेमोक्रेसी है वो तो बहुत अच्छी चीज़ है, लोगों को लिबर्टी है, इक्वालिटी है, जस्टिस प्रिवेल करता है, रूल ऑफ लॉ है, किसी के बाप की सरकार नहीं चलती है, हमें इंडिया में ऐसा ही सिस्टम चाहिए। इन लोगों ने अब ब्रिटिश से डिमांड्स करनी शुरू की। जब हम इंग्लिश एजुकेटेड थे, मैं पंजाब से या बंगाल से या बिहार से जहाँ से भी हूँ, मैं इंग्लिश में एक डिमांड करता हूँ, एक न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल लिख देता हूँ। इन सब चीज़ों का इम्पैक्ट इस पूरी सोसाइटी पे दिखना शुरू हो जाता है। तुम लोग भी वैसी डिमांड्स करते हो, अब हम फ्रीक्वेंटली एक दूसरे से मिलना शुरू कर देते हैं, मॉडर्न ट्रांसपोर्टेशन हमें मिलवाना शुरू कर देता है। एकदम से ऐसा नहीं होगा कि पंजाब का आदमी जाके मराठा से मिल रहा है, महाराष्ट्र में जा रहा है या बंगाल में जा रहा है, पहले हम अपने पंजाब के रीजन में ही मिलते हैं। और पंजाब बहुत बड़ा उस टाइम पे, अफगानिस्तान के बॉर्डर से स्टार्ट कर दो पाकिस्तान वाला पंजाब, और इधर आ जाओ तो पूरा इंडिया वाला पंजाब प्रेजेंट डे, प्लस हरियाणा, पार्ट्स ऑफ हिमाचल, ये सारा एक पंजाब है। तो ये तो अपने आप में एक देश है, हम पंजाबियों को तो वैसे ही तोड़ दिया। अच्छा, इतने लोगों ने आपस में मिलके बात कर ली। सिमिलरली मराठा रीजन बहुत बड़ा है, सेंट्रल इंडिया मराठाओं के पास है, इंदौर में होलकर बैठे हुए हैं, तो वो पूरा एक पूरा मराठा लैंड है। उस पूरे के अंदर अब ऑर्गेनाइजेशंस बनेंगी, फिर ये जब इतनी एक्सपैंड कर देंगी रीजनल लेवल पे, अब ये बॉर्डर्स पे आ गए एक दूसरे के। जैसे ही एक दूसरे के बॉर्डर्स तक पहुँचे, अब इनमें इंटरमिंगलिंग स्टार्ट होगी। तो पहली बार मिडिल क्लास एजुकेटेड जो लोग थे, अच्छा अब तुम लोग सिविल सर्वेंट एस्पिरेंट्स हो, तुम्हें ये पता होना चाहिए जितने इनिशियल नेशनलिस्ट लीडर्स खड़े हुए हैं सब सिविल सर्विस एस्पिरेंट्स हैं, क्योंकि इंडियंस को ICS में एंट्री नहीं मिल रही, तो वो धमाल ही करेंगे। अब यहाँ तो हमें IAS बना दो, नहीं तो फिर हम आ गए धरना देने जंतर मंतर पे। तो ऐसा ही काम हुआ, सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो हैं, ही वॉज एन ICS एस्पिरेंट, ही बिकेम एन ICS एंड देन ही वॉज रिमूव्ड। ही वॉज द वन जिसने पहली बार एक इवेंट किया, लॉर्ड लिटन ने एज फॉर ICS रिड्यूस कर दी, उन्होंने बोला 19 इज द अपर लिमिट, 19 साल के बाद कोई ICS का पेपर नहीं देगा। इस साल पहली बार किया क्या गया, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने ऑल इंडिया टूर कर दिया, जिसमें जाके उन्होंने हर हेडक्वार्टर पे एक स्पीच दी, लोगों से मीटिंग्स की। इसका रिजल्ट क्या हुआ, 1883 में सुरेंद्रनाथ बनर्जी की ऑर्गेनाइजेशन का नाम था इंडियन एसोसिएशन। इस इंडियन एसोसिएशन ने 1883 में इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस कर दी। अब ये कांग्रेस नहीं है, पर देखो तो कांग्रेस तो बन गई, क्योंकि इंडिया के हर कोने से कोई एक लीडर आज एक कॉमन मीटिंग में आगे बैठ गया, आज कांग्रेस बन गई। अब जब ये एक मीटिंग हुई जिसमें इंडियंस ने अपनी कुछ जेन्युइन स्पेसिफिक डिमांड्स रेज की, अब दो मिनट के लिए हम बनते हैं अंग्रेज, मैं तुम्हारा गवर्नर जनरल और मेरा नाम है डफरिन, मेरे टाइम पे कांग्रेस बनी है, तो इसका नाम तो हमेशा ऐसे याद रहता है कि एक डफर था जिसके टाइम पे कांग्रेस बन गई, राइट, उसको पता ही नहीं चला हुआ क्या उसके साथ। अब डफरिन ने क्या किया, डफरिन ने बातचीत सुनी सबकी और उसने कहा भाई इससे पहले इंडियंस अपने इनिशिएटिव पे एक ऑर्गेनाइजेशन बना लें, वो जो ऑर्गेनाइजेशंस इंडियन बनाए तो उसको ऐसे समझते हैं अंग्रेज़ों के पर्सपेक्टिव से कि मुझे लगता है कि इंडिया जो है ये एक प्रेशर कुकर है, इस प्रेशर कुकर के अंदर ना इंडियंस के गुस्से की इंग्रेडिएंट्स इकट्ठे होते जा रहे हैं, कि उन्हें हमारे एडमिनिस्ट्रेशन से प्रॉब्लम है, उन्हें हमारी इकोनॉमिक सिस्टम से प्रॉब्लम है, उन्हें हमारे पॉलिटिकल सिस्टम से प्रॉब्लम है, हम फ्रीडम ऑफ प्रेस नहीं देते हैं, हम फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं देते हैं, ऐसे बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं, फिर हम कॉन्स्टेंटली इस देश पे एक्सप्लॉयटेटिवली राज कर रहे हैं, तो आग तो लगी हुई है इस कुकर के नीचे और अंदर इंडियंस के दिमाग की खिचड़ियाँ पक रही हैं, पता ही नहीं क्या करना है, हमें नहीं पता। इसके ऊपर एक ना लिड लगा हुआ है और कवर्ड है ये प्रेशर कुकर। लिड क्यों लगा हुआ है, बिकॉज वी डोंट टॉक टू ब्लडी इंडियंस, वी डोंट अलाउ देम टू कम टू आर क्लब्स, इंडियंस एंड डॉग्स आर नॉट अलाउड, सो कोई इंटरेक्शन नहीं होता हम लोगों के बीच में। किसी दिन ये खिचड़ी वाला कुकर के अंदर भाप इतनी भरेगी कि ये कुकर फट जाएगा, मीन्स बड़ी बगावत हो गई। एक काम करो, इस पर एक सीटी लगा दो, सेफ्टी वॉल बना दो,
अगर भाव ज़्यादा बढ़े सीटी बज जाए, जैसी सीटी बजे मीन्स कुछ लोग आके प्लेटफॉर्म पे खड़े होकर बोले अंग्रेज़ों की हाय हाय, ब्रिटिश आर डूइंग रॉन्ग टू अस, ब्रिटिश आर डूइंग दिस रॉन्ग, ब्रिटिश आर डूइंग दैट रॉन्ग, एटलीस्ट हम उसको मॉडिफाई तो कर लेंगे, रिवोल्ट्स को अवॉइड तो कर देंगे, तो अंग्रेज़ कहते ये हमने बनवा दी तुम्हारे देश में कांग्रेस, सो कांग्रेस बिकेम अ सेफ्टी वॉल्व। इस पर डिटेल में डिस्कशन करेंगे है कि नहीं है अगले लेक्चर में, ठीक है, हम प्रूव करेंगे ये नहीं है, पर अंग्रेज बोलते हैं हमने बनाई एज अ सेफ्टी वॉल्व। अब जब कांग्रेस एज अ सेफ्टी वॉल्व बन गई तो एक सिर्फ क्रेडिट आज कांग्रेस को देता हूं मैं, ये वो लोग बैठे हैं जो कहते हैं कांग्रेस सेफ्टी वॉल्व है, ये वो लोग हैं जिन्होंने कांग्रेस बनाई है। ऐसा सोचो कि 1885 का साल चल रहा है, दादा भाई नारोजी वो उस टाइम पे तो है ना, और वो फाउंडर मेंबर हैं, कांग्रेस के सेकंड प्रेसिडेंट भी हैं, इन्हीं के नाम पे कांग्रेस नाम रखा गया है, और ये नाम कहाँ से आया, अमेरिकन कांग्रेस से, जिसने अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जीती है, अमेरिकन कॉन्टिनेंटल कांग्रेस से इंस्पायर्ड नेम है। आज दादा भाई नारोजी 1885 की बात कर रहे हैं, कितने साल के होने चाहिए, बेयर मिनिमम कितने साल के होने चाहिए, 20, इन्हें प्यार से लोग ग्रैंड ओल्ड मैन ऑफ इंडिया कहते हैं। अगर मैं 20-30 साल का लड़का हूँ और तुम मुझे, मैं अभी 40-42 साल का हूँ, तो मुझे आज बोलो ग्रैंड ओल्ड मैन ऑफ इंडिया इज टीचिंग अस, मैं माइक उठा के बाहर फेंकूंगा, जाओ अपने आप पढ़ लो, मैं नहीं पढ़ाता। और तुम 20 साल के इंसान को ग्रैंड ओल्ड मैन ऑफ इंडिया बना रहे हो यार, चलो 60 मान लेते हैं, वैसे तो मानना नहीं चाहिए, ग्रैंड ओल्ड मैन नहीं होता, पर मान लेते हैं 50 ही मान लेते हैं, छोड़ो, इतने तो होंगे दादा भाई नारू जी। और ये आम इंसान नहीं है, इंग्लैंड में पार्लियामेंट में हाउस ऑफ कॉमन्स में ही वॉज द फर्स्ट इंडियन टू बिकम अ मेंबर, इंग्लैंड में एमपी बन गए थे ये जाके, पहले भारतीय। अब मैं अगर 1885 में 50 साल का हूँ, दैट मीन्स मैं 1835 में पैदा हुआ हूँगा, अगर मैं 1835 में पैदा हुआ था तो 1857 में मैं कितने साल का था, 22 साल का, बच्चा तो नहीं था। मैंने 1857 का साल देखा था और ये देखा था कि हमारा एक रिवोल्ट हुआ था और ब्रिटिश ने बहुत आराम से उसको क्रश कर दिया था। हमारी लिमिटेशंस क्या थी, हम ऑर्गेनाइज नहीं थे, हमारे पास रिसोर्सेज नहीं थे, क्या आज हम ऑर्गेनाइज हो चुके हैं 1885 में, क्या हमारे पास रिसोर्सेज हैं, कैन वी विदस्टैंड द ब्रिटिश, नो वी कांट, आई एम अ ग्रैंड ओल्ड मैन, आई एम अ वाइज मैन, आई एम नॉट ही इज वन, राइट, व्हाई शुड आई बी एन ओल्ड मैन, ओके। नाउ ही सेज सी ब्रिटिश आर आस्किंग अस टू मेक कांग्रेस, वी कैन इवन डिनाई देम एंड वी कैन मेक आवर ओन कांग्रेस, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम, बट द इशू इज दैट इफ वी विल ट्राई मेक कांग्रेस नाउ एट आवर ओन व्हेन द ब्रिटिश वंस हैव गिवन अस द ऑफर, डू यू थिंक दे विल लेट अस मेक द कांग्रेस इंडिपेंडेंटली, ओके, इवन इफ वी आर सक्सेसफुल मेकिंग कांग्रेस इंडिपेंडेंटली, वट फॉर वी आर मेकिंग कांग्रेस, एम क्या है कांग्रेस का, कांग्रेस का एम है ब्रिटिश को जाके ये बताना कि इंडियंस की ये प्रॉब्लम है, सॉल्व करो। अगर हमने ब्रिटिश को आज मना कर दिया हम खुद बनाएंगे, विल द ब्रिटिश एवर एंटरटेन अस इन फ्यूचर, विल इट बी पॉसिबल गो एंड टेल द ब्रिटिश द प्रॉब्लम्स, सो इफ दे आर कमिंग फ्रॉम फ्रंट एंड आस्किंग अस टू मेक द कांग्रेस, व्हाट्स द प्रॉब्लम, लेट्स मेक द कांग्रेस। सो दे वर सो वाइज दैट दे ग्रैब्ड द अपॉर्चुनिटी इमीडिएटली एंड लुक एट दिस मैन हाउ ब्यूटिफुली ही देन शोज द ब्रिटिश अ मिरर टू अंडरस्टैंड दैट वट रॉन्ग दे आर डूइंग। ही इज द फर्स्ट इंडियन टू बी अ मेंबर इन ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स, ब्रिटिश पार्लियामेंट, by virtue of being a member of parliament he has the freedom to speak in the parliament, now once he gets that chance to speak in British parliament he gave a beautiful speech, I will try to make it simpler for us today, he stood up and he said I am thankful to the God Almighty to send you the British to rule over us, it is a great fortune for India and Indians that the British are ruling us, you are the best, why you are best, because in your country there is democracy, look I have been democratically elected and as an Indian I am speaking, that means there is equality, that means justice prevails and that is why you are the superpower, you have got economic might, you have got everything and again I am thankful to God that God choose British to rule Indians. British were quite happy with this speech and then he said, how unfortunate but it is that you the great British have turned so un-British in India, there is no democracy, there are no rights, there is no justice. You treat us so bad and that is why India is weak, poor and poverty ridden. Can you great British be equally great in India or will you continue to be un-British? You have no answer like this. Even they did not even smile. They were so badly thrashed by him. Punjabi jada angrej adda puch rahe si, bhai bohut maadi karti hai babbe ne. What he has done to us, nobody can do this to us. So he exposed the British in front of them through a very subtle manner.
एंड नाउ द ब्रिटिश हैव टू इम्प्रूव ऑन एंड रिफॉर्म द इंडियन सिस्टम. सो दिस इज वट द कांग्रेस इज मेंट फॉर. वाई द लेटर लीडर्स कम एंड कॉल द मॉडरेट्स एज द सिकोफेंट्स ऑफ द ब्रिटिश और द मैंडिकेंट्स ऑफ द ब्रिटिश, कि चापलूसी करते हैं, भीख मांगते हैं, उसका सिंपल लॉजिक देखो. आज कांग्रेस बनी है तो ऐसा मानो एक बच्चा पैदा हुआ है. जिस दिन वो बच्चा पैदा होगा, क्या उसी दिन वो बच्चा लड़ाई लड़ने चला जाएगा? पैदा हुए बच्चे को कुछ दिन तो तुम्हें प्रोटेक्ट करना पड़ता है, बिल्ली भी आके बच्चा खा जाती है, तो तुम उस बच्चे को बचा रहे हो. तो कांग्रेस के लिए अंग्रेज बोलते हैं हमने सेफ्टी वॉल्व बना दिया. मैं इसको थोड़ा रब करके लिख दूं टर्म. ब्रिटिश कहते हैं व्हाइल क्रिएटिंग कांग्रेस वी क्रिएटेड अ सेफ्टी वॉल्व, राइट? कांग्रेस कहती है नो, वी यूज द ब्रिटिश एज सेफ्टी वॉल्व. तुम हमारे आसपास खड़े थे, तुम ही तो हमें बचा रहे थे, नहीं तो तुम ही हमें मार देते. तुमसे बचाने के लिए हमने तुम्ही को हायर कर लिया सिक्योरिटी गार्ड, कि चलो हमने कांग्रेस बनाई, हमने बनाई, तुमने बनाई, हमें मीटिंग करने दो और हमें हमारी डिमांड्स करने दो. कितना ब्यूटीफुल हो गया ना, कि जिस दिन कांग्रेस बनी उसी दिन लॉर्ड डफरिन जो हैं गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, कुछ टाइम के बाद कांग्रेस को टी पार्टी पे बुलाते हैं. कांग्रेस जाती है चाय पे मन की बात करने. कांग्रेस जाती है, ऐसे मत सोचो, ठीक है? अब कांग्रेस चाय पीते हुए अंग्रेजों से बात कर रही है और उनको क्या बोल रही है, सिंपल लॉजिक्स. अब ध्यान से सुनना और इसको रिलेट करना. 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का बर्थ हुआ. कांग्रेस ने चाय पे चर्चा की, मन की बात की, और कांग्रेस ने बोला सर वी थिंक देयर शैल बी सम डेमोक्रेटाइजेशन इन इंडिया एंड इलेक्शन शुड बी इंट्रोड्यूस्ड. एंड द ब्रिटिश रिस्पॉन्स वॉज सी इंडियंस आर नॉट ट्रेंड फॉर इट, इंडियंस आर नॉट ऑर्गेनाइज्ड फॉर इट. एंड देन वी रिप्लाइड सर यू हैव बीन सेंट बाय द गॉड ऑलमाइटी, दिस इज द बर्डन ऑन द ब्रिटिश रेस टू सिविलाइज द इंडियंस, ट्रेन अस एंड मेक अस लाइक यू, दैट्स व्हाट यू हैव कम फॉर. ग्रेजुअली द ब्रिटिश एग्रीड. 1892 इंडियन काउंसिल एक्ट वॉज पास्ड एंड इनडायरेक्ट इलेक्शंस वर इंट्रोड्यूस्ड. इलेक्शंस इंट्रोड्यूस्ड इनडायरेक्ट, दे सेड यू कैन नॉट इलेक्ट इंडियंस, यू हैव टू ओनली नॉमिनेट एंड वी विल नॉमिनेट, बट वी विल नॉमिनेट सम ऑफ द इंडियंस, दे विल कम सिट एंड टॉक टू अस एंड वी विल प्लान आवर पॉलिसीज अकॉर्डिंगली. यू सेड ओके सर ग्रेट, वी एग्री टू यूर आइडिया, प्लीज ट्रेन अस. द ब्रिटिश स्टार्टेड ट्रेनिंग अस सो कॉल्ड. इन द मीनवाइल कांग्रेस अगेन स्टार्टेड रेजिंग स्लोगन्स. सर मजा ही नहीं आ रहा, ये कैसी इलेक्शन है, लाइन तो लगी नहीं, वो हाथ पे काला निशान लगा के, ऐसे तो मैंने फोटो ही नहीं खिंचाई अभी तक कि मैं आज वोट डाल के आया हूँ. वो सेल्फी लेनी होती है, बहुत कुछ करना होता है, ऐसे नहीं, प्रॉपर इलेक्शन कराओ. ब्रिटिश हेड कैसे यार, तो तुमने कहा सर गॉड सेंट यू फॉर दिस, तुम नहीं करोगे कौन करेगा. 1909 मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म, डायरेक्ट इलेक्शन स्टार्टेड इन इंडिया. तुम फिर आ गए सर मज़ा सा नहीं आ रहा, इलेक्शन तो ठीक है पर इंडियंस को मंत्री तो बनाया नहीं अभी तक. गोरे कहते वो कैसे पॉसिबल सर, गॉड सेंट यू फॉर इट, यू कैन डू इट, ट्राई करो. वो कहते देखो ऐसा है, सेंटर में तो नहीं, प्रोविंशियल लेवल पे बना दे. तो प्रोविंशियल डीआरकी आ गई 1919 में. तुम फिर आ गए सर प्रांतों में तो ठीक है, सेंटर में तो इंडियन मंत्री नहीं बने अभी तक, मज़ा ही नहीं आ रहा. वो कहते यार पॉसिबल, तुमने ऐसे ही देखा. वो कहते हाँ वी नो गॉड सेंटर्स, हो सकता है कर देते हैं. 1935 में एक्ट पास हुआ, सेंट्रल डीआरकी आ गई, सेंटर में इंडियन मंत्री बन गए, तुमने जाना ही बंद कर दिया. फिर गोरों ने तुम्हें पूछा यार अब क्या, तुमने कहा बस क्विट इंडिया. मंत्री तो हम बन गए, अब और क्या करना है, प्रांतों में हमारे मंत्री, केंद्र में हमारे मंत्री, तुम चलो हम आजाद हैं अब तो. स्मार्ट नहीं है कांग्रेस तो बहुत, कितने प्यार से कांग्रेस ने काम करवा लिया. अगर यही कांग्रेस 1885 में बोलती आपे बना लांगे, सानू आंदी है तुसी वेख लो अपना, दे इफ दे वुड हैव बीन एडामेंट, ब्रिटिश वुड नॉट हैव इवन लेट दिस फ्लावर ग्रो. दिस फ्लावर इज टू ब्रिंग सच अ ब्यूटीफुल फ्रूट ऑफ फ्रीडम फॉर अस इन लेस देन हाउ मेनी ईयर्स, लेस देन 65 ईयर्स. 1885 कांग्रेस इज बॉर्न, 1947 इंडिया इज टू बी प्रिसाइज 62 ईयर्स एंड इंडिया इज फ्री. दिस वर्क इज डन इन अ वेरी वंडरफुल मैनर. सो द पॉलिसी इज PCP, द सिंपल टर्म इज पुट प्रेशर ऑन द ब्रिटिश, डिमांड समथिंग बिगर, दे विल गिव यू परहैप्स हाफ ऑफ इट, सेटल एंड मेक अ कॉम्प्रोमाइज, अगेन पुट सम मोर प्रेशर, प्रेशर कॉम्प्रोमाइज प्रेशर, आस्क फॉर समथिंग. इफ दे लाइक भगवान के नाम पे 1 रुपया दे दो, वो तुम्हें 5 पैसे देंगे, थैंक यू सर शाम को फिर आ जाओ, भगवान के नाम पे 1 रुपया दे दे, 5 5 5 करके 20 बार में 1 रुपया हो जाएगा.
ये थोड़ा होगा सुबह जाओ 100 रुपया दे दे, उसने कान पे मार के भगा देना 100 रुपया दे दे। सो कांग्रेस ने बड़े सटल वे में एजिटेट किया और रिफॉर्म्स वन बाय वन करवाए गए, जिससे कि ना तो ब्रिटिश ने इंडियंस में एन मास किलिंग्स की, बहुत कम इवेंट्स हैं एन मास किलिंग्स के, बहुत जगहों पे एन मास किलिंग्स हुई हैं, पीसफुल एजिटेशंस हुए और उसका रिजल्ट हुआ कि हम बहुत जल्दी आज़ाद हो गए। अब तीन चीज़ें बचती हैं अब इस पूरे फ्रीडम स्ट्रगल को समझने में, मॉडरेट एक्सट्रीमिस्ट रेवोल्यूशनरीज एंड गांधीयन एरा। तो इन तीनों के लिए एक फ्रेम बनाते हैं, पहले वो लिखो, मॉडरेट्स। मॉडरेट्स का टाइम है 1885 टू 1905, बट आई होप नाउ यू हैव अंडरस्टूड टाइम फ्रेम नहीं होते, ये सिर्फ कंफर्ट के लिए लिखवा रहा हूं मैं, राइट। फिर एक्सट्रीमिस्ट्स, एक्सट्रीमिस्ट्स का टाइम है 1905 टू 1920। अच्छा, इसमें एक चीज़ और बड़ी खास है, एक्सट्रीमिस्ट और रेवोल्यूशनरीज कॉमन है, एक साथ चले हैं, थोड़ा डिफरेंस है सटल सा वो मैं बताता हूँ, बट जो लोग हिंदी में पढ़ते हैं उनके लिए मॉडरेट्स का मतलब होता है नरमपंथी और एक्सट्रीमिस्ट का मतलब होता है गर्मपंथी। इसके बाद आता है गांधीयन फेज, गांधीयन फेज, गांधीयन फेज का टाइम है 1920। अच्छा, फेस नहीं, फेज, PHASE, गांधीयन फेज इज 1920 टू 1947। एक तीन शब्द लिखो, कॉन्स्टिट्यूशनल, कॉन्स्टिट्यूशनल, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल एंड अनकॉन्स्टिट्यूशनल। कोई वकील बैठा क्लास में? गुड, हमें हर क्लास में ना एक वकील, एक डॉक्टर, ऐसे सब लोग चाहिए होते हैं ताकि बातें कर सकें। उत्तर इन तीनों का डिफरेंस बताओगे? बियॉन्ड द कॉन्स्टिट्यूशन, गुड। तो अगर मैं कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन करता हूँ वो क्या होता है? देखो, मेरे को फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन है, मैं अखबार में आर्टिकल लिखूं मुझे सरकार की ये नीति नहीं पसंद आई, वो तो कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन हो गया ना। आर्टिकल 19(1) मुझे फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन देता है, मैं अखबार में लिख देता हूं कि यार मुझे डीमोनेटाइजेशन पसंद नहीं आई, मुझे फ्रीडम है, राइट। फिर मुझे डीमोनेटाइजेशन पसंद नहीं आई, मैं ATM के बाहर जाकर धरने पर बैठ जाता हूँ, मैं नहीं दूंगा वैसे, मुझे ये पसंद नहीं आया, ये एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल है। मैं ATM उठा के घर ले जाता हूँ, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, मुझे नहीं तुम्हारे नोट नोट पसंद आए, मेरा ATM मेरे घर पे चलेगा आज के बाद, उसमें मैं अपनी मर्जी के नोट डाला करूँगा, मेरी मर्जी, मैं नहीं मानता। गांधी क्या करते हैं? गांधी एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल करते हैं। गांधी पता क्या बोलते हैं? ओए, या तो टैक्स कम कर दो, नहीं तो मैं भूख हड़ताल पर बैठ रहा हूँ, मैं मर जाऊँगा, फिर दंगे होंगे, फिर बचा लेना। एक तो ये होती है धमकी, दूसरी धमकी क्या होती है? मैं आ रहा हूँ लूटने, तुम्हारा धरसना सॉल्ट डिपोट जहाँ पे तुमने नमक छुपाया हुआ है, मेरे साथ आएंगे हज़ारों लोग, रोक सकते हो, रोको, हम लूटने आ रहे हैं। तुम्हें यह कहना टैक्स टूक्स पे करना बंद करो, कोई टैक्स नहीं देना ब्रिटिश को, ये एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल है। हमें आज तक पंजाबियों को तमीज़ से बताया नहीं है कि गांधी क्रांतिकारी है, हमें बताया गया गांधी शरीफ है, इसलिए हमें गांधी पसंद नहीं है। गांधी वो बदमाशी सिखा रहा है, कौन पुलिस, कौन सी फौज, कौन सी गाड़ी, कौन सी गन, कोई नहीं डरना, चलो बाहर। गांधी मेड इंडिया एंड इंडियंस फियरलेस, ये गांधी की ब्यूटी है। उसने बोला ज़्यादा जाए मर जाओगे, फिर क्या हो गया, अभी कौन सा जी रहे हो, गुलामी में जीना थोड़ा होता कोई, बाहर आ जाओ। हाँ, वो मारे पीछे से मारना मत, वो बहुत मारते हैं ना, बस आराम से अपनी स्ट्रेंथ पहचान लो, तुम नहीं मार खा सकते, ना ही तुम्हारे पास वेपन्स हैं जिनसे तुम ब्रिटिश से लड़ो। तो भैया चुपचाप डेमोक्रेटिक वे में अनडेमोक्रेटिक एजिटेशन करते हैं। डेमोक्रेटिक वे क्या है? मासिस को इन्वॉल्व करना, हम 5-10 लोग नहीं मार खाने के लिए बैठे हुए, तुम्हारी सारे इकट्ठे मार खाएंगे, सारे इकट्ठे आजाद हो जाएंगे। मैं 5 बंदों को ले जाऊँ मार खाने के लिए, 5 उन्होंने मार ही देना है, फ्रीडम कहाँ से आएगी? सो डेमोक्रेटिक वे इज मास पार्टिसिपेशन, अनडेमोक्रेटिक वे ऑफ एजिटेशन, ये गांधी का मैथड था। हमें आज तक पढ़ाया नहीं गया तमीज से, हमें कह दिया गांधी ने हमें डरपोक बना दिया। अब अगर मैं गांधी की स्टेटमेंट बताऊँ तो तुम सब गांधी जी कहना शुरू कर दोगे। गांधी जी की स्टेटमेंट थी, If my method of agitation make you coward, please choose your violence.
बिकॉज माई नॉन वायलेंस इज फॉर द स्ट्रॉन्गेस्ट ऑफ ऑल. इतने स्ट्रांग लोग चाहिए जो रिटेलिएट नहीं करेंगे. दे कैन बियर द पेन एंड स्टिल स्टिक टू द वेपन ऑफ नॉन वायलेंस. मुझे सिर्फ वो लोग चाहिए. सो इफ यू आर एंड्योरिंग, इफ यू हैव दैट करेज एंड स्ट्रेंथ, बिकम अ सत्याग्रही. अदरवाइज विच एवर मेथड यू डीम फिट फॉर योर फ्रीडम, यू कैन चूज दैट. राइट. सो गांधी हैज टू बी अंडरस्टूड इन अ रैशनल मैनर. यूपीएससी आस्क्ड विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू अबाउट क्विट इंडिया. इट वॉज अ गांधीन एजिटेशन एंड देन इट वॉज रिटन इट वॉज नॉन वायलेंट. नो इट वॉज नॉट, इट वॉज फुल ऑफ वायलेंस. सो डू सिविल डिसोबीडियंस वॉज फुल ऑफ वायलेंस. सो डू नॉन कॉपरेशन हैड वायलेंट एलिमेंट्स. इन द फर्स्ट इंस्टांस वैन देर वॉज वायलेंस, गांधी कॉल्ड इट ऑफ नॉन कॉपरेशन. इन द सेकेंड इंस्टांस वैन सिविल डिसोबीडियंस वॉज गोइंग ऑन, चिटगोंग आर्मरी रेड हैपन्ड, सूर्य सेन पिक्ड अप द वेपन्स एंड रैन अवे, सो मेनी अदर इवेंट्स हैपन्ड, शोलापुर स्ट्राइक्स एंड अदर्स, सिविल डिसोबीडियंस एंड क्विट इंडिया. ऑल ओवर इंडिया देर वॉज कल्चर कल्ट ऑफ थ्रोइंग बॉम्ब्स एंड किलिंग ब्रिटिश एंड द ऑफिसर्स ऑफ द ब्रिटिश एंड देयर एजेंट्स. गांधी डिड नॉट इवन कॉल ऑफ द नॉन सिविल डिसोबीडियंस एंड क्विट इंडिया. सो गांधी नेवर आस्क्ड अस टू रिफ्रेन फ्रॉम फाइटिंग फॉर आवर राइट्स. इट वॉज ओनली द मैथड दैट ही प्रपोज वॉज डिफरेंट. आई होप दैट मेक सम बेटर सेंस टूडे. ऑल राइट. अब लिखो मॉडरेट्स थे कौन. मॉडरेट्स के लिए एक नाम लिखवाता हूँ सिर्फ, दादा भाई नारोजी. वैसे तो बहुत नाम है, दादा भाई नारोजी. इनकी डिमांड क्या है? एडमिनिस्ट्रेटिव एंड लेजिस्लेटिव रिफॉर्म्स. एडमिनिस्ट्रेटिव एंड लेजिस्लेटिव रिफॉर्म्स. फिर आते हैं एक्सट्रीमिस्ट्स. एक्सट्रीमिस्ट कौन है? बाल लाल पाल. बाल लाल पाल. इनकी डिमांड क्या है? एडमिनिस्ट्रेटिव एंड लेजिस्लेटिव रिफॉर्म्स. एडमिनिस्ट्रेटिव एंड लेजिस्लेटिव रिफॉर्म्स फॉर अटेनिंग स्वराज. स्वराज का मतलब क्या है? डोमिनियन स्टेटस. स्वराज का मतलब है डोमिनियन स्टेटस. आई होप यू अंडरस्टैंड द टर्म डोमिनियन स्टेटस. क्या होता है? हम रूल नहीं करेंगे. नो. वेरी गुड. कनाडा आज भी है. कनाडा आज भी है. देखो है क्या, अगर हम डोमिनियन स्टेटस में जाएंगे तो इंडिया रिपब्लिक नहीं होगा. रिपब्लिक का मतलब होता है हमारा हेड ऑफ द स्टेट, जैसे आज प्रेसिडेंट है, वो इलेक्टेड है. लेकिन कनाडा में प्रेसिडेंट कोई नहीं है, सिर्फ प्राइम मिनिस्टर है जस्टिन ट्रूडो. उसे कनाडा के लोग चुनते हैं, पूरी आज़ादी है. लेकिन प्रेसिडेंट की जगह पे वो आज भी ब्रिटिश क्राउन को अपना हेड मानते हैं. पर उसकी पावर सिर्फ उतनी है जितनी हमारे प्रेसिडेंट की है नॉमिनल हेड की. रियल पावर कोई नहीं है. कनाडा ऑस्ट्रेलिया आज भी ऐसे ही चलते हैं. आज भी इंग्लैंड से एक गवर्नर जनरल वहाँ चले जाते हैं, बट उनका रोल बहुत लिमिटेड, मिनिमम सा रोल है. बाकी सारी पावर लोगों को ट्रांसफ़र हो चुकी है. हम 1905 में स्वराज मांगते हैं, डोमिनियन स्टेटस, और 1928 तक हम स्वराज ही मांगते रहते हैं. जब ब्रिटिश नहीं माने तो हमने 1929 में पहली बार पूर्ण स्वराज मांग लिया कि हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए. जवाहरलाल नेहरू प्रेसिडेंट ऑफ कांग्रेस थे, लाहौर में सेशन हुआ था, पंजाब में आए तो कल आई, और इन्होंने बोला अब हमें पूर्ण स्वराज चाहिए. पूर्ण स्वराज मीन्स कि अब हम तुम्हारे गवर्नर जनरल को यहाँ नहीं मानेंगे और ना ही तुम्हारे राजा को अपना सॉवरन मानेंगे, सुजरन मानेंगे. हम कंप्लीट सॉवरन नेशन बनेंगे. दैट्स द आइडिया ऑफ डोमिनियन स्टेटस एंड कंप्लीट इंडिपेंडेंस. पूर्ण स्वराज, स्वराज एंड पूर्ण स्वराज. राइट. अगली चीज, रेवोल्यूशनरीज का क्या था? ब्रिंग रिफॉर्म्स, ब्रिंग चेंज. ब्रिंग चेंज थ्रू टारगेटेड वायलेंस. टारगेटेड वायलेंस. सी, जो रेवोल्यूशनरीज है ना, उन्हें ब्रिटिश तो बोल देते हैं टेररिस्ट, पर आई होप हम अंडरस्टैंड करते हैं हमारे लिए भगत सिंह कैन नॉट बी अ टेररिस्ट, बट इट इज़ ओनली अ परसेप्शन ऑफ अ थिंग. ब्रिटिश के पार्लियामेंट में जाके वो बम गिरा रहा है, उनके लिए तो वो टेररिस्ट होगा. उनके पुलिस ऑफिसर्स पे गोलियां चल रही हैं, उनके लिए तो वो टेररिस्ट होगा. हमारे लिए किया जा रहा है इसलिए हमारे लिए वो फ्रीडम फाइटर है. राइट. सो इट्स अ परसेप्शन. ब्रिटिश विल कॉल हिम अ टेररिस्ट, बट वी विल कॉल हिम अ फ्रीडम फाइटर और अ रेवोल्यूशनरी, कि वो रेवोल्यूशन लेके आ रहा है ताकि इंडियंस को उनके बेसिक राइट्स मिल जाएं. सो भगत सिंह इज वन नेम. उसके अलावा कोई बड़ा नाम बताओ. चंद्रशेखर आज़ाद और बटुकेश्वर दत्त.
अच्छा ये तो सारे ना 1920s वाले आ गए, जरा 1890s 1900 वालों में आ जाओ, कोई नाम। मंगल पांडे वो तो 1850s में चला गया। अच्छा प्रफुल चक्की, खुदीराम बॉस, है ना, ये नाम भी तो है ना हमारे पास रेवोल्यूशन में। तो दो नाम लिखो, खुदीराम बॉस, खुदीराम बॉस, प्रफुल चक्की, प्रफुल्ला चक्की, ये फर्स्ट फेज के रेवोल्यूशनरीज हो गए। और सेकंड में लिख दो भगत सिंह, सूर्य सेन, भगत सिंह, सूर्य सेन और सुभाष चंद्र बोस। पूरी आज़ाद हिंद फौज ही बना दी, इससे बड़ा रेवोल्यूशन क्या करेंगे। सुभाष चंद्र बोस, सो दिस इज इट, ये रेवोल्यूशनरीज हैं। अब इन तीनों को डिफ्रेंशिएट करते हैं, फिर गांधी पे चलते हैं। जो मॉडरेट्स हैं दे डिमांडेड राइट्स, मॉडरेट्स डिमांडेड राइट्स, डिमांड करते थे ये दे दो वो दे दो। एक्सट्रीमिस्ट्स क्लेम्ड देयर राइट्स, फ्रीडम इज माई बर्थ राइट, तिलक ने बोल दिया इट इज़ माई बर्थ राइट एंड आई शैल हैव इट, राइट। सो एक डिमांड करते थे, मांगते थे, दूसरे क्लेम करते थे हमारे राइट्स हैं, दो दे क्यों नहीं रहे हो, हमें मांगने क्यों पड़ रहे हैं। तीसरे रेवोल्यूशनरी स्नैच करते हैं, दे स्नैच देयर राइट्स। एक स्टेटमेंट लिखो, तुम इन तीनों के रोल को इंटीग्रेट करके गांधी के रोल को समझते हैं। स्टेटमेंट लिखो, मॉडरेट्स लेड द फाउंडेशंस, मॉडरेट्स लेड द फाउंडेशंस ऑन विच एक्सट्रीमिस्ट्स बिल्ट द रोड, ऑन विच एक्सट्रीमिस्ट्स बिल्ट द रोड विद द ब्लड ऑफ रेवोल्यूशनरीज, विद द ब्लड ऑफ रेवोल्यूशनरीज ऑन विच गांधी लेड इंडिया एंड इंडियंस टू फ्रीडम, ऑन विच गांधी लेड इंडिया एंड इंडियंस टू फ्रीडम। तो रोल किसका कम इंपॉर्टेंट है, सबका बराबर हो गया। नो बडी इज टू बी गिवन मोर क्रेडिट एंड नो बडी इज टू बी गिवन लेस क्रेडिट। इट इज नॉट दैट गांधी ब्रॉट फ्रीडम, इट इज नॉट दैट कांग्रेस ब्रॉट फ्रीडम, इट इज दैट वी द इंडियंस ब्रॉट फ्रीडम, राइट, वी पार्टिसिपेटेड। एंड दैट इज वाई वेन दीज फ्रीडम फाइटर्स हु वर अलाइव एंड हु वर राइटिंग कॉन्स्टिट्यूशन दे दस डिसाइडेड वी द पीपल ऑफ इंडिया, वी फॉट, वी सिक्योर फ्रीडम, वी राइट दिस कॉन्स्टिट्यूशन एंड गिफ्ट इट टू अस अ फ्री एंड फेयर कॉन्स्टिट्यूशन फॉर ऑल ऑफ अस। That is why preamble says, we the people of India adopted, enacted and gave to ourselves this constitution. Clear? All right. Ab likho char main events. Partition of Bengal 1905. Dusra, non-cooperation 1920. तीसरा सिविल डिसओबीडियंस 1930, सिविल डिसओबीडियंस 1930 एंड लास्ट क्विट इंडिया 1942। अब इन चार इवेंट्स को रूट फ्रूट करते हुए देश करते हैं आज़ाद और चलते हैं। फिर तुमने क्या करना है, एट्थ और प्लस टू की एनसीईआरटी उठा लेनी है घर जाके कल के लेक्चर से पहले, और दोनों बुक्स के फर्स्ट टू चैप्टर्स पढ़ लेने, राइट, एट्थ और ट्वेल्थ के फर्स्ट टू चैप्टर्स एनसीईआरटी न्यू वाली के। जो एट्थ में है वो है आवर पास्ट पार्ट थ्री, और जो ट्वेल्थ में है वो है थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री पार्ट थ्री, आवर पास्ट पार्ट थ्री और ट्वेल्थ में थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री पार्ट थ्री। पार्टीशन ऑफ बंगाल 1905 में हुआ है, इसका कारण क्या था, बिल्कुल पॉलिसी ऑफ डिवाइड एंड रूल, राइट। तो एक एक चीज लिखो साइड पे, अब लिखो बंगाल वाज पार्टीशन्ड इन द नेम ऑफ, बहाना तो बनाना पड़ेगा ना, साफ तो नहीं बोलेंगे कि हिंदू मुसलमान को अलग कर रहे हैं, इन द नेम ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव
एफिशिएंसी, इन द नेम ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी. नाउ व्हाट इज दिस एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी? उस टाइम का बंगाल जो है ना, आज का वेस्ट बंगाल जो हमारा है, ईस्ट बंगाल जो बांग्लादेश बन गया, राइट, पूरा बांग्लादेश, पूरा वेस्ट बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा, असम, और असम का मतलब है बहुत सारा नॉर्थ ईस्ट की टेरिटरी, इसी के अंदर ये एक बंगाल है. इतने बड़े बंगाल का एक लेफ्टिनेंट गवर्नर है, क्योंकि जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया वो दिल्ली में बैठता है, और ये बैठता नहीं है उस टाइम पे, तो बंगाल में ही बैठता है, क्योंकि पार्टीशन 1905 में और दिल्ली राजधानी 1912 में शिफ्ट हुई है. सो उस टाइम पे क्या हुआ कि ब्रिटिश ने ये बोला कि इतने बड़े बंगाल में अगर हम दो बंगाल्स बना दें, वेस्ट बंगाल एंड ईस्ट बंगाल, दोनों में एक एक लेफ्टिनेंट गवर्नर लगा दें, तो थोड़ा कंफर्टेबली हम एडमिनिस्टर कर पाएंगे. ये बहाना बना के इन्होंने शुरू किया. अब ये बहाना नहीं था, ओरिजिनली यही प्लान था, और ये अच्छा प्लान था. फिर इनको उसके बीच में कुछ और बेनिफिट्स दिखे, इकोनॉमिक भी दिखे, एक पॉलिटिकल एडवांटेज दिखा. बाय चांस क्या हुआ, ईस्ट बंगाल में मुस्लिम पॉपुलेशन ज़्यादा थी और वेस्ट बंगाल में हिंदू पॉपुलेशन ज़्यादा थी, तो इन्होंने ईस्ट एंड वेस्ट बना लिया, नहीं तो ये नॉर्थ साउथ भी बना सकते थे. सो टेकिंग एडवांटेज ऑफ दिस, इन्होंने मुस्लिम लीग को अपने साथ मिलाना था, मुस्लिम लीग बनवानी थी, ताकि हमारे यहाँ पर जो नेशनलिज्म की वेव आई है उसको वीक किया जा सके इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट डाल के. उसके लिए ये प्लान किया गया. इसके थोड़ा सा पीछे जाके तुम्हें क्विकली एक चीज़ समझाता हूँ, सो दैट यू अंडरस्टैंड कि ये सब हुआ क्यों. देखो, मैं अंग्रेज, वंस आई केम टू इंडिया एंड गॉट इंडल्ज इन टू वॉर्स इन इंडिया. पहली लड़ाई प्लासी की, सिराजुद्दौला मुस्लिम. दूसरी लड़ाई बक्सर की, मीर कासिम और बाकी लोग मुस्लिम. तीन चार लड़ाइयाँ मैसूर की, हैदर अली, टीपू सुल्तान मुस्लिम. मैं जब जब लड़ता जा रहा हूँ, मेरी मुसलमानों से लड़ाइयाँ होती जा रही हैं. अब रीज़न क्या है, वेंस आई केम टू इंडिया द मुस्लिम्स वर द रूलिंग क्लास इन इंडिया, बिकॉज दे वर रूलिंग, दे हैड ऑल द प्रिविलेजेस. नाउ दैट आई एम गोइंग टू रिप्लेस द मुस्लिम एज द न्यू रूलर, दे आर गोइंग टू फील बैड अबाउट इट. दे विल ऑलवेज ट्राई टू डिसलॉज द ब्रिटिश फ्रॉम इंडिया. आई ऑलवेज थॉट लाइक दैट. एंड देन हैपन्ड रिवोल्ट ऑफ 1857 एंड इट वॉज फॉट अंडर द बैनर ऑफ बहादुर शाह जफर, द मुगल एम्परर, अगेन अ मुस्लिम. द ब्रिटिश थॉट द मुस्लिम्स आर नॉट फ्रेंडली टू अस, लेट्स नाउ सेबोटाज द मुस्लिम इन इंडिया. दे अडॉप्टेड सच पॉलिसीज थ्रू विच दे प्रमोटेड हिंदू एजुकेशन एंड देन गेव मोर एम्प्लॉयमेंट टू हिंदूज. नाउ दैट द ब्रिटिश आर द रूलर्स, हिंदूज आर द एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स, द मुस्लिम्स आर नो वेयर इन द पिक्चर. दे हैव बीन थॉरली निगलेक्टेड. With this, the Muslims now became so backward and so orthodox that they were not even ready for any reform and change. And if you now read Sir Sayyid Ahmad Khan and his Aligarh movement, you will realize that the only issue for which Sir Sayyid Ahmad Khan was making effort is Muslim must now modernize. They should adapt to the modern ideas and modernity so that they can get better share in administration. Right? Now that the British have helped the cause of Hindus, the Hindus became English educated. They got modern ideas. They started demanding modern reforms. The British thought, we have made a blunder. We have strengthened the Hindu so strong that today Hindu is asking for administrative and political reforms. The time has come to befriend the Muslim and ignore the Hindus. That is why what they did, they started talking to the Muslim elite leadership like Nawab Salimullah of Dhaka, Aga Khan and Mohsin Khan, all these senior leaders of Muslims who have not yet politically organized. After talking to them, the British gave them an idea that if we divide this Bengal into two parts, on this side, on the eastern side, if it is Muslim dominance, in that case, we have to give you jobs in administration, for which we have to first give you modern education. Now, if you agree to it, support us for this partition. Once the Muslim leaders agreed, the masses will always follow the leaders. Now that the Muslim community has agreed for partition, the British will now announce it officially. Now that we announced it, Hindus are educated. They understood that this is not for administrative convenience. This is to divide Hindu and Muslim. Now that they will agitate, how simple and easy it is for a British to tell the Muslims, see, your Hindu brothers are not happy with your rice. In 1905, I will partition Bengal. The Muslim will say that how we fight this Hindu onslaught against our rice, make your own party. 1906, Muslim League was created. So, agla point likh lo, 1906, Muslim League created. Yeah, Muslim League was born. In 1906, Muslim League was born. So, aaj se Congress ko counter karne ke liye, Muslim League bhi ban gayi. Hindu-Muslim divide and rule strong ho gaya. Muslim asked, how can we, you know, stand against this
majority population which is Hindu. Even if there will be election, Hindu will always contest and Hindu will always win because they have majority of people with them. 1909, Minto Morley reforms, separate electorate. 1909, Minto Morley reforms, separate electorate for Muslim. जहाँ पे मुसलमान इलेक्शन लड़ेगा वहाँ पे सिर्फ मुसलमान वोट डालेगा, हिंदू वोट भी नहीं डालेगा, ताकि मुसलमान इलेक्शन भी जीत जाए. सो दीज थिंग्स कैन नॉट बी यू नो अनप्लान्ड कि अचानक एक एक चीज़ हुई होगी. दीज वुड हैव बीन प्री प्लान्ड. पार्टीशन ऑफ बंगाल कर दो, लीग बनवा दो और सेपरेट इलेक्टोरेट दे दो ताकि मुस्लिम बिकम अ काउंटरवेट टू बी यूज अगेंस्ट हिंदू नेशनलिज्म. अब तुम दोनों को आपस में लड़ा दिया, हमारे को टेंशन खत्म हो गई. तुम पहले अपने कॉम्प्रोमाइज़ कर लो फिर हमसे डिमांड करना. जैसे कि एक एग्जांपल है, 1942 कांग्रेस सेज क्विट इंडिया, लीग सेज डिवाइड एंड क्विट इंडिया. ब्रिटिश सेज फर्स्ट डिसाइड व्हाट यू वांट अस टू डू, क्विट इंडिया और डिवाइड एंड क्विट इंडिया. अनलेस यू डिसाइड, हाउ कैन वी डिसाइड? सो दैट इज़ वाई फ्रीडम डिलेड. गॉट इट? ओके, नेक्स्ट. अब दूसरे इवेंट पे चलो, नॉन कॉपरेशन. 1914 वर्ल्ड वार वन स्टार्टेड. 1914 वर्ल्ड वार वन स्टार्टेड. जब वर्ल्ड वार वन स्टार्ट हुई 1914 में, ब्रिटिश थॉट कि यार सिचुएशन ऐसी है कि इंडिया से हेल्प चाहिए, यहाँ से सोल्जर्स चाहिए, यहाँ से हमें पैसा चाहिए, वी नीड एवरीथिंग फ्रॉम इंडिया. बट इफ वी से दैट वी ओके वी विल हेल्प इंडियंस, यू हेल्प अस वी विल हेल्प यू, इंडियंस विल स्टार्ट डिमांडिंग सो मेनी थिंग्स फ्रॉम अस. सो लेट्स डू वन थिंग, फर्स्ट स्टार्ट बीटिंग इंडियंस, क्रिएट सम फियर इन इंडिया एंड देन गिव सम रिफॉर्म्स एंड देन आस्क इंडियंस फॉर हेल्प. सो फर्स्ट दे पास सम वेरी बैड एक्ट्स लाइक डिफेंस ऑफ इंडिया रूल्स, एमरजेंसी वॉज इम्पोज, इनग्रेस टू इंडिया ऑर्डिनेंस वॉज पास, डिटेल्स वी विल राइट सम अदर डे. सो बैड हार्श रूल्स वर मेड फॉर इंडिया, मैनी इंडियंस वर टेकन इन टू जेल. राइट नाउ दैट दे ऑल हैव बीन डिटेन्ड द लीडर्स एंड इंडियंस वर बींग बीटन लाइक एनी थिंग, दे वॉज अ फियर इन इंडिया. नाउ ब्रिटिश सेट, If you help us in this war, after the end of the war, we will reform the Indian administration and give maximum share to Indians in administration. But before that, you have to help us. Even Mahatma Gandhi at this point of time asked Indians to enroll into British Indian Army and go to fight war in different theaters in West Asia or other parts where there was fight going on. Now that we helped the cause of the British, the war ended and we were expecting some very good reforms. But after the war, the thing that was given to us was Rowlatt Act. 1919 World War I ended and British passed Rowlatt Act. Rowlatt, R-O-W-L-A-T-T. Rowlatt Act, 1919. What the Act said, even though the war has ended, emergency will not end. You will not get your basic rights even, no freedom of speech, no freedom of movement and no liberties. Now that this has been done, we felt that we have been backstabbed. We started agitating against the Rowlatt Act and one of the biggest agitation led to Jallianwala Bagh massacre in 1919. Jallianwala Bagh massacre 1919. Many innocent people were killed in Amritsar. Now that led to more anguish in the Indians' mind and even Gandhiji thought that British are not to relent unless we do some big agitation. This led to non-cooperation movement. 1920 non-cooperation movement. One more important factor which we all should know is Khilafat movement. Another cause for non-cooperation movement is Khilafat movement. Yes, it was earlier. It is a reason, so it has to be before that. Yes, collaboration. That's what I'm going to explain now. Khalifa is the Muslim leader who was ruling from Turkey, right? Turkey was the Khilafat. In the war, the Ottoman Empire that was centered at Turkey, it fought against the British. It joined Germany's group. Once the war ended, the Khalifa was defeated. Now, his territorial dismemberment started. Khalifa ki territory se kuch part British take over kar lenge. Indian Muslims were not very happy with the treatment given to the Muslim spiritual leader Khalifa. Because Indian Muslims were not happy, Ali brothers, right, Shaukat Ali and Muhammad Ali, they started Khilafat movement in India. Gandhiji thought that because Muslims are also not happy with the British, let's join the two things, the Khilafat issue
एंड द जलियांवाला बाग इशू, मर्ज देम एंड स्टार्ट नॉन कॉपरेशन. सो द टू ज्वाइंट हैंड्स एंड अ बिगर एजिटेशन, ऑल इंडिया एजिटेशन, नॉन कॉपरेशन स्टार्टेड. इट वेंट ऑन फॉर सम टाइम, बट वेन पीपल किल्ड इनोसेंट पीपल एंड देन पीपल नाउ इंडल्ज इन टू बिगर वायलेंस. ऑन 5th of February 1922, 22 policemen were burnt alive in Chora Chori, UP village, right? Then Gandhiji called off non-cooperation. So it was called off after 5th February 1922. After 5th February 1922, it was called off because of Chori Chora event. 5th February 1922, it was called off because of Chora Chori event. It's a small village in UP. This is non-cooperation, right? Now civil disobedience. 1930. What led to civil disobedience? There are many factors. We will just talk about some important factors today, not all of them. Most important factors. Number one, Bhagat Singh's trial. Bhagat Singh jail mein hai. Pure desh mein kranti aayi hui hai. And you know what these boys are doing in prison? They have started hunger strike. On the 64th day of hunger strike, Jatin Das died, Jatindranath Das. Entire India is looking why innocent boys are being treated so bad. Now for us, they are innocent because they are fighting for our freedom. So one is Bhagat Singh's trial. Second, the Indian communists were being targeted. Indian communists. Communist kaun hote hain? Jo Marxwadi vichardhara ke log hote hain. इनको ब्रिटिश टारगेट कर रहे हैं. इंडियन कम्युनिस्ट वर बीइंग टारगेटेड. कैसे? मेरठ कॉन्स्पिरेसी केस, ब्रैकेट्स में डाल दो मेरठ कॉन्स्पिरेसी केस. भगत सिंह पे दिल्ली कॉन्स्पिरेसी केस चल रहा है, उसने असेंबली में बम गिरा दिया है. कम्युनिस्टों पे मेरठ कॉन्स्पिरेसी केस चलना शुरू हो गया है. सारे कम्युनिस्ट लीडर अरेस्ट कर लिए हैं. जो कम्युनिस्ट लीडरशिप है वो लीडरशिप कौन सी है? इट इज द लीडरशिप दैट इज लीडिंग द वर्किंग क्लास. तो सारे जो इंडस्ट्रियल वर्कर्स हैं वो भी एजिटेट करेंगे. इंडस्ट्रियल स्ट्राइक्स होनी शुरू हो चुकी थी इस टाइम पर. नेक्स्ट, ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन 1929. वर्ल्ड ओवर में डिप्रेशन आया हुआ, तो इंडिया में और प्रॉब्लम्स आ गई हैं. ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन 1929. नेक्स्ट, कांग्रेस डिमांडेड पूर्ण स्वराज 1929. 1929. इन फैक्टर्स को देखते हुए वी स्टार्टेड सिविल डिसोबीडियंस. और सिविल डिसोबीडियंस का सिंबल क्या था? डांडी मार्च. इट स्टार्टेड विद गांधीज डांडी मार्च. देखो, गांधी जी ने बोला 240 मील चलना है हमें. 24 दिन चलेंगे, रोज के 10 मील. 24वें दिन साबरमती आश्रम से चल के डांडी पहुंच जाएंगे. सुबह उठ के 25वें दिन नमक का कानून तोड़ देंगे. सिविल डिसओबीडियंस हो जाएगी और उसके बाद क्या होगा? नमक का कानून टूट जाएगा, पेन किसी के मुंह में जाएगा, दोबारा नहीं खोलना, नहीं तो मैंने क्विट इंडिया कर देनी है, क्विट क्लास. अच्छा, अब गांधी जी ने ना 78 लोगों के साथ ये मार्च किया था, याद रखना. 78 प्लस, याद ये रखना, 78 प्लस गांधी 79. 99.99% लोगों को जब सवाल पूछो हाउ मेनी पीपल वेंट ऑन डांडी मार्च, दिस इज 78. एंड गांधी इज ऑलवेज लेफ्ट बिहाइंड. 78 लोग थे साथ में, गांधी भी थे, तो 79 लोग थे, क्योंकि बुक 78 हाईलाइट करती हैं. हम सब लिखते हैं 78 पीपल वेंट ऑन डांडी मार्च, गांधी उत्थे रहा बेचारा, ही इज लेफ्ट बिहाइंड एट साबरमती, सो प्लीज टेक हिम अलोंग एवरी टाइम. डन. तो गांधी जी ने किया डांडी मार्च. अब इस इवेंट के साथ ना एक और बड़ी चीज हुई, वो लिखो. मीनवाइल ब्रिटिश कॉल्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस. Meanwhile, British called Round Table Conference. 1930 to 1932, three Round Table Conferences. 1930 to 1932, 30 में first, 31 में second और 32 में third Round Table Conference. 30 में first Round Table, 32 में second, 31 में, I'm sorry, 31 में second और 32 में third Round Table. तीनों राउंड टेबल्स लंदन में हुई. राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस एट लंदन. इस राउंड टेबल की रेलिवेंस समझनी है आज, इसके कारण क्या थे वो नहीं आज समझना.
रेलिवेंस ये है, पहली बार गोरों ने इंडियंस को इक्वल ट्रीट कर दिया। तुम्हें अपने साथ मेज पे बिठा के तुमसे पूछा, बताओ भैया क्या चाहते हो, व्हाट एग्जैक्टली यू डिमांड फ्रॉम अस। इससे पहले गोरे बोल रहे थे हम डिसाइड करेंगे, तुम नहीं बताओगे। इसीलिए 1928 में साइमन कमीशन भेजा था और ऑल वाइट कमीशन था, इंडियंस की पार्टिसिपेशन ही नहीं होगी। वाइट्स आएंगे, डिसाइड करेंगे, रिफॉर्म कर देंगे, भाग जाओ तुम यहाँ से, तुमने नहीं मांगना हमसे कुछ भी, हम बताएंगे हम क्या देंगे। पर आज राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, आओ इक्वली बैठो, बताओ क्या चाहते हो, हम वो कर देते हैं भाई जो तुम चाहते हो। तो ये सबसे बड़ी अचीवमेंट है फ्रीडम स्ट्रगल की, और ये तुमने पॉसिबल किया कि इंडियंस विल बी ट्रीटेड इक्वली नाउ, राइट। इसके बाद ये नॉन कोऑपरेशन और सिविल डिसोबीडियंस हो गया। अब लिखो क्विट इंडिया के कॉजेस, क्विट इंडिया के कॉजेस, इसके साथ हम फ्री हो जाएंगे। 1939 में वर्ल्ड वार टू स्टार्ट हुई, 1939 वर्ल्ड वार टू स्टार्ट हुई, ब्रिटिश ने फिर वैसे ही बोला लड़ाई में हमारी हेल्प करो, लड़ाई खत्म हो गई, हम अच्छे ले रिफॉर्म्स करेंगे। इंडियंस कहते हैं अच्छे दिन तो आते नहीं, तुम झूठ बोल रहे हो, उस टाइम कहा था अब तो आते हैं, ऐसे नहीं बोलना, देखो ऐसे नहीं अभी आते हैं, ठीक है, उस टाइम पे नहीं, ऐसे नहीं होता था, अच्छे दिन तो बाद में आएंगे 2014 के बाद, अभी तो नहीं आए, तो अभी तुम बकवास बंद करो अपनी, अच्छे दिन आने वाले हैं, ऐसे नहीं आते होते, ये बताओ हमें आज क्या दोगे। अगर तो इफ़ यू हैव समथिंग इमीडिएट टू ऑफर देन लेट्स टॉक, अदरवाइज सॉरी वी आर नॉट गोइंग टू हेल्प यू। ब्रिटिश ने 1940 में भेजी अगस्त ऑफर, 1940 अगस्त ऑफर, इंग्लैंड से ऑफर आई, अगस्त का महीना था, अगस्त, राइट, ऑफर आई। अंग्रेज ना थोड़े भोले थे मुझे लग रहा है, उन्होंने 1940 में बोला हमारा साथ दो, जब लड़ाई ख़त्म होगी हम तुम्हें स्वराज देंगे। नहीं, तुम्हारा बेड़ा गर्क, तुम्हें नहीं पता हम 1929 से पूर्ण स्वराज मांग रहे हैं, अब तुम कह रहे हो स्वराज देंगे, ये क्या बात हुई, अब तो हमें पूर्ण स्वराज चाहिए। गोरे बोलते नहीं नहीं वो तो पॉसिबल नहीं, तो हमने कहा हेल्प भी पॉसिबल नहीं। इतने में क्या हुआ, जापान ने इंडिया पे अटैक करने का प्लान बना लिया। अब जापान इंडिया पे अटैक करने वाला है, ब्रिटिश को लगा इंडियंस तो जापानीज का साथ दे देंगे, हिंदी चीनी भाई भाई तो हिंदी जापानी भाई भाई हो जाएंगे, इससे पहले ये हो इंडियंस को खुश करो, इन्होंने 1942 में क्रिप्स मिशन भेज दिया। 1942 क्रिप्स मिशन, CRIPPS, क्रिप्स मिशन। हमने पूछा हाँ भाई बताओ क्या चाहते हो, बोलता देखो यार लड़ाई ख़त्म हो जाएगी तो स्वराज दे देंगे, और क्या चाहते हो, कुछ भी नहीं। गांधी कहता एक लाइन लिखो, गांधी कॉल्ड क्रिप्स अ पोस्ट डेटेड चेक। गांधी कहता यार ये पोस्ट डेटेड चेक नहीं चाहिए, ये ले जाओ वापस, अभी बताओ कैश कितना लेके आए हो, राइट। सो गांधी रिजेक्टेड क्रिप्स मिशन। अब जब क्रिप्स मिशन भी फेल हो गया तो गोरों की इंटेंट तो क्लियर होगी, ये हमारी हेल्प नहीं करेंगे, पर जापनीज तो आने वाले हैं, जापनीज से हमें कौन बचाएगा, गोरे तो भाग जाएंगे, जापनीज तो बहुत खतरनाक ढंग से लड़ने आ रहे हैं, और वो लड़ते भी ऐसे हैं कि मारते भी वही हैं और चीखें भी वही मारते रहते हैं, कंफू करते हुए, चीखने का मौका भी नहीं देते कि हम ही मारेंगे हम ही चीखेंगे। तो हमने कहा नहीं नहीं इतनी मार तो हम नहीं खाएंगे, इससे पहले कि जापनीज इंडिया आए ब्रिटिश से बोलो क्विट इंडिया कर दो। सो हमने एक मीटिंग बुलाई बॉम्बे में 8th अगस्त 1942, अ कांग्रेस मीटिंग एट बॉम्बे डिसाइडेड टू स्टार्ट क्विट इंडिया अंडर लीडरशिप ऑफ गांधी जी। 1942 एट बॉम्बे, 8th अगस्त 1942 एट बॉम्बे कांग्रेस मीटिंग डिसाइडेड टू स्टार्ट क्विट इंडिया अंडर गांधी जी। अब गांधी जी ना लोगों से सारा दिन 8 अगस्त को मीटिंग करते रहे, लीडर्स के साथ पैरल्स हुए, डिस्कशंस हुई, शाम तक डिस्कशन कंप्लीट हुई, और फिर गांधी जी ने बोला कि कल सुबह से हम क्विट इंडिया कर देंगे, राइट। जब गांधी ना कल सुबह से कर देंगे, अब मिडनाइट होने वाली है, थोड़ी देर रेस्ट भी कर लो, तो सारे लीडर्स जा जाके अपने रेस्ट करने चले गए। पुलिस तो वेट नहीं कर सकती ना इतनी कि तुम सुबह उठो और फिर कुछ करो, वर्ल्ड वार भी चल रही है, हम वैसे ही परेशान हैं, और परेशान मत करो। तो पुलिस ने आधी रात को सबको रेस्ट कर लेना आके, तो गांधी जी को भी आधी रात को उठा रहे हैं, नेहरू जी को भी उठा रहे हैं। अब वहाँ पे रश तो लगा होगा ना सपोर्टर्स का, कांग्रेस वर्कर्स का, तो सारे वर्कर्स हाय हाय के नारे मार रहे हैं, और गांधी जी बेचारे आधी नींद में हैं, उनको पकड़ के लेके गाड़ी में बिठा के जा रहे हैं। तो मेरे जैसे 4-5 लोग हिम्मत करके रश में से आगे गए कि बापू बता तो जाओ करना क्या सुबह, अभी तो बताया ही नहीं कुछ, तुम तो कह रहे थे कल सुबह करेंगे, करना क्या है। तो गांधी जी ने नारा दिया डू और डाई, करो या मरो, स्लोगन बन गया डू और डाई, फाइट टू द एंड हो गया, अभी डू और डाई, अब खत्म करो यार, अंग्रेजों को निकालो, देखो मैं भी अंदर जा रहा हूँ, क्या हो रहा है। अब मैं आगे गया था, तुम सारे दूर थे अभी, और तुम हाय हाय के नारे मारे जा रहे थे। अब मैं गांधी से बात करके वापस आया, तो तुमने सबने रुक के पूछा क्या करना है, अब मैं तुम्हें क्या ही बताऊँ ना कि मरो।
तो ये तो गांधी जी मुझे लग रहा है मुझे तो ताना मार के मरो सारो जाके जहाँ मरना है, मैंने क्या करना है? तो तुमने कहा सर क्या करना बताओ, मैंने कहा यार बापू कह रहे हैं मारो, मैंने तुम्हें झूठ बोल दिया, हिंदुस्तान में दंगे भड़क गए। सो सिविल डिसोबीडियंस बिकेम वन ऑफ द मोस्ट वायलेंट गांधीयन एजिटेशन, क्योंकि मैंने ही बोल दिया मारो, तुम्हें पता ही नहीं था गांधी ने क्या बोला है। गांधी बेचारा जेल में, बता नहीं सकता कि मैंने नहीं बोला, व्हाट्सएप था नहीं तब कि सबको एक कॉमन मैसेज आ जाए नो ब्रो दिस इज फेक ना आई डिडंट से सो। तो तुम सबको मैंने बोल दिया, मींस कुछ लोगों ने बोल दिया, दंगे भड़क गए। सो क्विट इंडिया होगी फुल वायलेंट एजिटेशन। इस एजिटेशन ने 42 से लेके 45 तक ब्रिटिश को कन्विंस कर दिया था कि इंडिया में रहना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि लोगों ने किया पता क्या इस टाइम पे, सरकार को टैक्स देने बंद कर दिए, पुलिस के पास जाना बंद कर दिया, अदालतों में जाना बंद कर दिया, पंचायतें बनाई, पंचायतों के थ्रू अपने केस चला लिए, पंचायतों को पैसे दे देते थे कि ये हमारा टैक्स है आप रख लो आप अपना काम चला लेना। आर्मी बागी होनी शुरू हो चुकी थी, नेवी ने भी बगावतें करनी शुरू कर दी, रॉयल इंडियन नेवी 1946 में भी म्यूटनी कर गई, गोरों को लगा भाई निकल लो ईमानदारी से और शराफत से, नहीं तो ये मार ही देंगे, पागल हो गए आप। तो 47 में उन्होंने इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट पास कर दिया। सो क्विट इंडिया ने ब्रिटिश को कन्विंस कर दिया कि अब हमें जाना ही चाहिए शराफत से, नहीं तो ये मार के निकाल देंगे, राइट। 1947 इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट पास्ड। अब मैंने तुम्हें एक पूरा स्ट्रक्चर दे दिया इवेंट्स का, कल से बुक के चैप्टर्स के साथ साथ इंटीग्रेट करते हैं हम टॉपिक्स को, कंप्लीट करते हैं, एंड लेट्स से 5 to 6 लेक्चर्स में हम हिस्ट्री ख़त्म करते हैं, मॉडर्न एंशियंट एंड मिडिवियल, पहले मॉडर्न फिर एंशियंट और फिर मिडिवियल, राइट। अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स को आज वापस जाना पड़ा, हमने मेंशन किया था 80 का इनटेक हम कर सकते हैं, उससे ज़्यादा का नहीं, बट रिस्पांस था कि देर वर मोर देन 140 स्टूडेंट्स टुडे। सो आई विल ट्राई कि मैं इस क्लास को दूसरे रूम में लेके जा सकूं, ऑलरेडी हमारे बैचेस चल रहे हैं उनको डिस्टर्ब तो नहीं कर सकते, बट वी विल ट्राई टू अकोमोडेट मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स, अदरवाइज इतने स्टूडेंट हैं और फर्स्ट कम फर्स्ट पे चलेगा, क्योंकि सब ये फ्री कोर्स में है तो मैं किसी के लिए सीट तो रिजर्व कर ही नहीं सकता, जो जब आगे बैठ जाएगा उसकी सीट वो हो गई। बस इतना इंश्योर करना साथ वाली सीट पे कोई कॉपी पेन रख के सीट रिजर्व नहीं करेगा कि यहाँ कोई बैठा हुआ कल मेरे साथ जो बैठा था। तो ये फर्स्ट कम फर्स्ट होगा और फंडामेंटल राइट है, जो पहले आ गया उसको मिलेगा। बाय एवरीवन।